Girls. So, okay, boys and girls, welcome all for this session wherein I am going to explain you today specifically how to study for CA Intermediate May 2018 attempt. This particular seminar or this particular session will cover equally both old syllabus as well as new syllabus. Old or new syllabus दोनों के लिए होगा. I'll be specifically more talking about the accounts and the general practices which you'll have to follow in your PL preparatory leave. ठीक है? तुम्हारा 6 महीना जो अभी तक आपने डाला इस पूरे हेक्टिक स्केड्यूल में, ये हेक्टिक से कम नहीं था. इस पूरे 6 महीने का अगर आपको रिवॉर्ड चाहिए तो एक प्रॉपर अप्रोच और एक प्रॉपर प्लान होना बहुत ज्यादा जरूरी है. सो टुडे आई हैव कम अप वेरी स्पेसिफिकली कैटेगरिकली विद दैट प्लान एंड आई एम गोइंग टू शेयर दैट प्लान विद यू ऑल. इज दैट ओके? I will request you all, today is your day. I am here to celebrate your hard work. I have used the word celebrate. The reason being, when you do hard work, it should be rewarded. And it would be rewarded only now when you give it a proper shape. All right. You all have been very sincere enough when you have studied for long 6 months. So now I am only requesting you that today is your day. Koi bhi query ho, man mein mat rakhna. Choti se choti query, you can ask me how to study and what not to study. सीए कोर्स में बस एक चीज का ध्यान में रखना कि इतनी सी तो चीज छोड़कर गया मैं, ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए. माइनर से माइनर चीज पूछ लेना, कोई दिक्कत नहीं है. इज दैट ओके? सो शैल वी मूव ऑन? यस बॉयज एंड गर्ल्स, सो दिस इज स्टडी प्लान फॉर सीए इंटरमीडिएट. फर्स्ट वन, आई वॉन्टेड टू शो यू समथिंग. आई एम वेरी मच इंप्रेस्ड बाय सुधा चंद्रन. सुधा चंद्रन इज अ फीमेल हु लॉस्ट हर लेग एंड शी इज अ मूवी एक्ट्रेस. So whenever I used to get demotivated or whatever, I used to think about her. The first thing you need to understand that the person who is going to work on this battle should be thoroughly, very clear cut dimag mein strong hona chahiye. Bahubali movie dekhi thi humne. Bahubali movie mein ek scenario aisa, ek scene aisa hai ki jab sab log piche bhagne lagte hain. And then somebody motivates. If you observe, it is the same person who is fighting. It is the same person who was losing. The only distance, the only difference was what he was thinking. In this PL, first thing, be very clear that you are studying for passing, getting exemptions, getting merit. You're not studying so that you tomorrow tell me, sir, I'm a failure. You're studying for being a warrior. We will do a flop show, but we will not leave it. So I'm here to explain you some of the key areas, your key people who have done this fantabulous job. अगर आज आप यहां पर बैठकर सोच रहे होंगे कि सर मैंने कोई क्लास मिस कर दी है, अगर आप ये सोचकर बैठे हो यहां पर कि सर मेरे बीकॉम की वजह से कोई क्लासेस मिस हो गई है, तो दोबारा सोचिएगा जब मैं आपको ये एग्जाम्पल आपके सामने दे रहा हूं कि जब एक ऑटो ड्राइवर की लड़की ऑल ओवर इंडिया रैंक 1 आती है इन सीए फाइनल. आज हम डिटेल्स में नहीं जाएंगे, बट आप जरा सोचिए कि आपके पास क्या इतने पैसों की कमी है क्या? क्या आप चौल में रहते हो क्या? अच्छा सर, हम फाइनेंशियली वीक है. और एक एग्जाम्पल देख लीजिए, टी स्टॉल डॉटर क्लियर सीए फाइनल इन नवंबर 2012 एग्जाम्स. वन मोर एग्जाम्पल माय डियर फ्रेंड, इंडियाज फर्स्ट ब्लाइंड सीए इज फ्रॉम पिंपरी चिंचवड पुणे, तोशनीवाल साहब है. देर इज वन मोर गाय एज वेल, दिस इज ही इज जयशेखर रेड्डी फ्रॉम आंध्र प्रदेश. जस्ट इमेजिन, जिनको बुक पढ़ने नहीं आएगी. तुम तो बुक तो पढ़ सकते हो, वो तो बुक भी नहीं पढ़ सकते थे. मम्मा उनके पढ़ के सुनाती थी उनको एंड स्टिल दे क्लियर्ड सी एग्जाम्स. वी हैव गॉट फ्यू मोर एग्जाम्स एग्जाम्पल्स माय डियर फ्रेंड्स. There are few more examples in which, my dear friends, you can notably note that in the current exam, there was a person who cleared his exam and he used to work in brick, where bricks were made. Mohsin. Beta, ab ye cheez to clear kar lo ki aap kisi se kam nahi ho. Ye to clear kar hi lo. Agar koi cheez kam hai to wo sirf aapke dimag mein hogi.
तो पहली चीज, जब भी आप चेयर पर बैठोगे पढ़ाई करने के लिए, तो एक दिमाग में रख लेना कि मुझे अपने आप पर भरोसा है, फिर भले कुछ भी हो, यू हैव टू हैव ट्रस्ट, कंप्लीट ट्रस्ट। इसमें सीए के एग्जाम्पल्स अगर आप देखते हो, तो एक बंदा ऐसा 32 अटेम्प्ट्स देने के बाद में सीए क्वालिफाई हुआ, एक लड़की ऐसी 6 अटेम्प्ट आईपीसीसी में इंटरमीडिएट में फेल हुई, सीए फाइनल में 1 अटेम्प्ट फेल हुई, और उसके बाद में शी स्टैंड्स फर्स्ट ऑल ओवर इंडिया। तो ये सब चीजें तो पॉसिबल है, ये लोगों ने प्रूव करके दिखाई है। अब आपने सिर्फ सोचना है क्या मैं उसका पार्ट रहूंगा कि नहीं रहूंगा। अब कुछ बच्चे यहां पर जो फर्स्ट टाइम एग्जाम देने वाले, उनको स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन है कि लर्न फ्रॉम अदर्स एक्सपीरियंस, यू डोंट हैव टू टेक दैट एक्सपीरियंस। जो गलतियां आपके सीनियर्स ने की है वो गलतियां आपने नहीं करनी है। सीनियर से एक बार बात करना, रिगार्डिंग माई पॉइंट, यू विल हैव टू स्टडी, बाद में मुझे आके एक्सप्लेनेशन मत देना 3 महीने बाद की मैंने पढ़ाई नहीं की। सो हियर वी गो टू द नेक्स्ट स्लाइड माय डियर फ्रेंड्स। जिस भी व्यक्ति को आप पसंद करते हो, आइडियल रखते हो, पहला काम यह करना कि उस व्यक्ति की फोटोग्राफ आप जहां पर भी पढ़ते हो या जो भी बुक है उसके साथ में आपके पास रखना। वो आपको हमेशा याद दिलाती रहेगी और धीरे से वापस आपको लाकर खड़ा कर देगी जहां से आपको पढ़ाई शुरू करनी। तो स्टेप वन, यू शुड हैव अ मोटिवेशन, यू शुड हैव एन एजेंडा, यू शुड हैव अ डायरेक्शन, एंड दैट गोल शुड बी अ जीता जागता इंसान जिसको देखकर आप कह सको कि यस मैं ये करने वाला हूं। मूविंग ऑन माय डियर फ्रेंड्स, इस संसार में जो अभी तक मैंने समझाया कि तीन ही चीजें हैं, एक है इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट। जाहिर सी बात है, अगर इनपुट और प्रोसेस सही से रहा तो आउटपुट बराबर से आएगा। अगर आपने सही से कोई चीज नहीं की है तो उसका आउटपुट गलत आएगा। इंस्टीट्यूट आपको फेल करने के पीछे नहीं है, ये बात दिमाग से निकाल दो। इंस्टीट्यूट इज नोवेयर अगेंस्ट यू, इंस्टीट्यूट इज विथ यू, इंस्टीट्यूट वॉन्ट्स द पीपल हु कैन थिंक। सो रिमेंबर, कोई भी चीज आपके साथ अगर होगी तो वो गलत नहीं होगी, ये इनपुट प्रोसेस आउटपुट का होगा, कहीं ना कहीं आप गलती करोगे। सो टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द इनपुट एंड प्रोसेस पार्ट। आउटपुट विल ऑलवेज बी देयर अकॉर्डिंग टू द इनपुट एंड प्रोसेस, इज दैट ओके? सो अगर मान लो पेड़ को ग्रो करना है तो कहां पर करोगे? पेड़ ऊपर दिखता है, बहुत बढ़िया। कहां पर उसको वाटर करोगे? अगर कोई प्रॉब्लम हो गई या फर्टिलाइजर देना है, कहां पर दोगे? रूट्स, जो दिखते नहीं आपको। आपको भी कहां पर काम करना है? अभी पीएल के पहले इसीलिए शुरू किया हमने, कहां पर काम करना है? रूट्स पर। रूट्स जितने स्ट्रांग उतना पेड़ स्ट्रांग होगा, उतना आपके पासिंग के चांसेस इजी होंगे, इजंट इट? सीए इंटरमीडिएट इज डिजाइन टू टेस्ट द फंडामेंटल्स ऑफ द स्टूडेंट। इट इज वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट प्रोफेशनल एग्जामिनेशन एंड इट श्योरली लिव्स अप टू इट्स रेपुटेशन। श्योरली लिव्स अप टू इट्स रेपुटेशन मतलब, अभी कितने साल के हो आप? इतने छोटे हो, 12th पास हुए हो, 12th पास होकर FY BCOM के एग्जाम दोगे, एकदम बच्चे हो, नादान हो। FY BCOM के एग्जाम्स देने के बाद में सीए इंटरमीडिएट के एग्जाम दे दोगे और मान लो सीए इंटरमीडिएट क्लियर हो जाते हो, तो बेटा जी आपको डायरेक्टली एंट्री मिलेगी किसी बहुत बड़ी कंपनी में, जहां पर आप जाके आर्टिकलशिप भी कर सकते हो। आर्टिकलशिप के दौरान आप वहां पर उनके फाइनेंशियल्स को चेक कर सकते हो। पॉसिबली यू कैन गो टू द इंफोसिस एंड यू कैन सी देयर फाइनेंशियल, जो किसी को एक्सेस नहीं है। एक ऐसी एग्जाम है जो आपको गेटवे ओपन कर देगी, तो इट डेफिनेटली लिव्स अप टू द रेपुटेशन। कल को तुमको जाकर करने का किसी एक बड़ी फैक्ट्री का ऑडिट करना है, यस, अगर आपके आपके प्रिंसिपल के पास में ऑडिट होगा तो आपको वहां पर जाने का मौका मिलेगा। हर किसी व्यक्ति के नसीब में नहीं होता ये चीज, तो इट लिव्स अप टू इट्स रेपुटेशन, वो एग्जाम उस लेवल के। तो पहली बात स्वीकार की हमने, ये एग्जाम डिफिकल्ट है। बिल्कुल दिमाग में मत भरना कि एग्जाम इजी है, बकवास है, ये एग्जाम डिफिकल्ट है। फर्स्ट है द रेसिपी फॉर सक्सेस, हार्ड वर्क एंड प्लानिंग। CA intermediate requires careful planning, analyzing your own strength and weakness. I use the word own strength and weakness. So you need to do a SWOT analysis, where I'm strong, where I'm weak, including whether your handwriting is good or bad, including whether you can write fast or not, including, you know, ki where I'm forgetting the formulas. आपको पहले आपकी weakness के बारे में थोड़ा सा अंदाजा लेना होगा, आपको आपके strength के बारे में भी थोड़ा सा अंदाजा लेना होगा, ताकि अपनी planning उसी हिसाब से अच्छे से हो जाएगी आगे। स्ट्रेंथ वीकनेस के बारे में पता होगा तभी हम अच्छे से लड़ पाएंगे गोइंग अहेड। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट इज योर डिजायर टू सक्सीड। विदाउट डिजायर वी वोंट बी एबल टू डू एनीथिंग। यू विल हैव दैट विल पावर, ओनली देन वी कैन गो अहेड। यू नीड टू हैव दैट डिजायर टू सक्सीड। मूविंग ऑन फ्रेंड्स, कॉमन एक्सक्यूज वी मेक। जनरली जिन लोगों ने अटेम्प्ट दिया होगा वो एक्सक्यूज ये करते हैं, और जो नए बच्चे उनको अभी बता देता हूं कि आपको एक्सक्यूज नहीं करना। इनमें से कई सारी चीजें आपके साथ सच होने वाली है, वो मैं बता देता हूं अभी, पेपर के पहले ही आपको पेपर बता रहा हूं। द पेपर वॉज आउट ऑफ स्कोप सो वी फेल्ड। नहीं, शायद तूने पढ़ाई पूरी नहीं की थी। पेपर इज नेवर आउट ऑफ स्कोप। द पेपर वॉज डैम लेंदी, वी शुड हैव बीन गिवन एटलीस्ट 4 आवर्स। पेपर लेंदी आएगा, अभी बता रहा हूं, पेपर लेंदी आएगा, स्वीकार करो। यू कैनॉट कंप्लेन अबाउट इट।
The paper was very difficult, almost impossible to attempt. Now I'll take the recent example, law ka paper. Law ka paper last attempt was very difficult. What did students do? Law ka paper dekhe aaye, ghar par aaye, next paper tha, uske pehle pura rona dhona kar liya ekdam tabiyat se, aur pehle hi haar maan gaye ki hum jayenge nahi next paper ko. Aur tumhe pata hai aaj kya hua? Aaj result aaya, matlab kal result aaya, law mein pass, baki subject mein band baj gayi. Ye sach hai. बेटा जी हमेशा एकदम कूल रहना पेपर के वक्त, एकदम ही कूल रहना. अगर आपको एक हाथ कोई पेपर डिफिकल्ट भी आ जाए, स्टिल यू शुड नॉट स्पॉइल द रिमेनिंग सब्जेक्ट. ये बीकॉम के पेपर जैसे नहीं होगा, इसमें एक हाथ पेपर कोई ना कोई डिफिकल्ट आएगा. सीपीटी में भी ऐसा हुआ था, एक पेपर डिफिकल्ट आता है, बाकी के इजी होते हैं, वट एवर. सो देर विल बी अ मिक्स एंड मैच कॉम्बो गोइंग एट. गॉड नोज वेयर दे पिक द क्वेश्चन फ्रॉम, देर इज नो सच क्वेश्चन इन द मॉड्यूल. द इंस्टीट्यूट इज आउट टू फेल मी, अदरवाइज माई एग्जाम वेंट रियली वेल. ऑडिट के बारे में सब लोग ऐसे बोल रहे, सर पूरा लिख के आया, मार्क्स नहीं मिले. होता है ऐसा? सम एग्जामिनर मस्ट हैव चेक्ड माय पेपर इन द बैड मूड. बैड मूड का मतलब क्या? वाट लगी होगी उसकी. ऐसा नहीं है, आपके पेपर एक नहीं दो तीन बार एनालाइज होते हैं, तो कोई एक के हाथ में आपका रिजल्ट नहीं होगा. नाउ बॉयज एंड गर्ल्स, ग्रो वाइजर. द वन थिंग विच आई जस्ट वॉन्टेड टू टेल यू इज द इंस्टीट्यूट एक्सपेक्ट्स यू टू ग्रो वाइजर विथ एवरी लेवल ऑफ एग्जाम. If you continue to behave like foundation student in CA intermediate, then you can't expect the institute to treat you any better. What am I trying to tell you is, कि तुमको तुम्हारी इज्जत बनानी पड़ेगी, तुमको एक एक लेवल क्रॉस करना पड़ेगा. अगर मान लो आपने फाउंडेशन में जैसे पढ़ाई की, सेम टू सेम तरीके में आप इंटरमीडिएट में पढ़ाई करने वाले, तो इट्स नॉट गोइंग टू हेल्प. यू विल हैव टू चेंज योर वे. नेक्स्ट, जिन लोगों ने ऑलरेडी अटेम्प्ट दे दिया है और जिसमें वो फ्लंक्ड हुए, आपको आपकी वीकनेस ढूंढनी ही पड़ेगी. मेरा अभी तक का एक्सपीरियंस बोलता है कि जिन बच्चों के बारे में एक फैकल्टी सोचता है, टीचर सोचता है कि बच्चा पास होगा, वो जनरली पास हो जाता है. मुझे आज तक अभी तक ऐसा एग्जाम्पल नहीं मिला कि जिसके बारे में सोचा गया कि ये बंदा पास होना चाहिए और वो फेल हो गया. सही में बता रहा हूं. तो आई एम नॉट हियर टू एग्री व्हाट एवर यू से कि सर यू नो बैड लक नाम की चीज होती है. ऐसा कुछ भी नहीं है. इंस्टीट्यूट आपको पास कराएगी, मतलब कराएगी, प्रोवाइडेड यू हैव रिटन द पेपर दैट वे. बच्चों अब एक इंटरेस्टिंग बात सुनना. कई सारे लोग बोल रहे हैं कि सीए इंस्टीट्यूट रिजल्ट रेगुलेट करती है. मैं आपसे कुछ बताना चाहूंगा इस सिलसिले में. चलो मान लेते कि सीए इंस्टीट्यूट रिजल्ट रेगुलेट करती है, मान लेते हैं वो मार्क्स कम करते हैं. तो बेटा मार्क्स कम करते हैं तो उसके बाद में एक पर्टिकुलर लेवल बचता है. देखो एक मान लेते कि इतने बच्चे पास हुए, एग्रीड, तो इंस्टीट्यूट क्या करती है? मान लो इधर somebody has scored 50 and somebody has scored, let's write down 100, somebody has scored 100 और यहां पर 50. तो इंस्टीट्यूट क्या करती है? अगर ब्रेकडाउन भी करती है तो इस लेयर को ब्रेकडाउन करती है कि इसको निकालो भाई बाहर. यस और नो? दे मस्ट बी रिमूविंग वन लेयर. बट फिर भी बेटा जी ऊपर का लेवल तो आपके लिए खाली है ना. तुम इस लेवल में रहना ही क्यों चाहते हो? Why do you want to stay at a lower level? 50 मार्क, 40 मार्क, 55, उसमें मार्क्स काटेंगे. मान लो आपको डाउनग्रेड भी किए गए आपके मार्क्स, तो मार्क्स कट जाएंगे. उस लेवल में रहना क्यों है? तो अब आप बोलते हो कि इंस्टीट्यूट रिजल्ट रेगुलेट करती है. नहीं करती है. इंस्टीट्यूट का जो स्टैंडर्ड है पर्टिकुलर, वो स्टैंडर्ड मान लो मेंटेन कर रहे हैं. उसमें अगर वो लोअर लेवल को डिलीट कर रहे हैं, फाइन. व्हाई यू हैव टू बी इन द लोअर लेवल? यू बी इन द अपर लेवल ना. लवली पीपल, देयर इज नो डिमांड फॉर सीए. ये बच्चों को पढ़ते वक्त बहुत लगता है. आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं. मेरे काफी सारे दोस्त प्रैक्टिस में है. दुबई में वैट इंट्रोड्यूस हुआ है. अरे पागल हो गए. दुबई में इसके पहले टैक्सेशन नहीं था. देयर इज नो वन हु कैन प्रोवाइड देम दिस सर्विसेज. सो हु इज प्रोवाइडिंग दिस सर्विसेज नाउ? द चार्टर्ड अकाउंटेंट इन इंडिया. दुबई मतलब पूरी इकोनॉमी ओपन हुई है आपके लिए. पूरी इकोनॉमी. मजाक है? कितनी बड़ी इकोनॉमी है. क्या स्कोप नहीं है? स्कोप ही स्कोप है. In coming few days, so many chartered accountants will float their offices in Dubai and all. And it's already happening. So don't say that there is no scope. Or kam se kam aise vichar aage mat aane dena. Going ahead, my dear friend, the result have actually improved in the last few attempts. Agar aap dekhoge hamare samay mein bahut kam log chartered accountant hua karte the. Aur hamare se pehle bhi agar aap dekhenge to usse bhi zyada kam chartered accountant hua karte the. But aaj ki tarikh mein result improve ho raha hai dheere dheere. सो बॉयज एंड गर्ल्स, ऐसा कोई भी वस्तु स्थिति नहीं है कि आपके मार्क्स कम किए जाते हैं.
और अगर कम किए भी जाते हैं तो भी मैं आपको यही बात बताऊंगा कि यू डोंट हैव टू बी इन द लोअर सेगमेंट, यू हैव टू बी इन द अपर सेगमेंट, दैट अपर ब्लॉक. गेटिंग माई पॉइंट? मूविंग ऑन फ्रेंड्स, हाउ इंपॉर्टेंट इट इज टू क्लियर सीए इन द फर्स्ट अटेम्प्ट. मैं अभी यहां पर यह नहीं कह रहा हूं कि आपको सीए फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर नहीं करना चाहिए, करना चाहिए, बट फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करना इतने मायने नहीं रखता. वॉट इज मोर इंपॉर्टेंट इज यू नो यू क्लियरिंग द सीए एग्जाम्स. फर्स्ट अटेम्प्ट क्लियर होना डेफिनेटली मायने रखता है व्हेन यू वांट टू गेट द प्लेसमेंट्स और योर इंप्रेशन ऑन ऑल ऑन योर सीवी, डेफिनेटली गुड. बट देन माय डियर फ्रेंड, ऐसे भी कई सारे एग्जाम्पल है जो एक दो अटेम्प्ट में पास हुए उसके बावजूद भी आगे गए. ये सारा सेंटेंस उन बच्चों के लिए है जो यहां पर बैठे हुए हैं एंड दे हैव ऑलरेडी गिवन देयर पास्ट अटेम्प्ट. दोज हु आर गोइंग टू गिव देयर अटेम्प्ट फॉर द फर्स्ट टाइम, दिस स्टेटमेंट वॉज नॉट फॉर यू. ऑलराइट, ये चालू कर दो बेटा प्रोजेक्टर. Now, half battle or full? Single group या both groups? I will definitely recommend give for both groups. Right? अगर अभी आपका result analyze करेंगे अभी आप, तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि both groups जो दिए और जिन्होंने single group दिए उसमें से भी result के percentage उसी तरीके से लगे है. Is that okay? So I'll always definitely recommend you go for both the groups. कुछ न कुछ हाथ में लगेगा पक्के से. Now timetable. Here is the important part which we start now for the PL. Make a timetable. And a study schedule provides you the framework within which you can channelize your effort. Effort to sab karenge, but it has to be in a rooted manner, in a channelized manner, on a particular day what you have to study. Calculate the total time available for study. Ye bhi main aapko sikhaunga kaise karna hai wo sari cheez. Next, break it down into weeks and further into days. Allocate the available time most productively. Analyze the number of hours available for study per day after considering sleeping and other activities. So now I'll explain you briefly how you have to go ahead. Okay, हम मेरी बात ध्यान से सुनते रहिए. How you have to do is you have to calculate the balance time available with you. You have to calculate what first step? Balance time available with you. देखो आपको एक बात तो तय ध्यान में रखना है कि सभी के पास constraint है. जैसे मुंबई के लोगों का constraint अलग है, they have to travel in local. तो उनके यहां पर तो एक डेढ़ घंटा उधर ही चला जाता है. हर एक व्यक्ति का अलग कंस्टेंट होगा. तो आपने क्या करना है, पहले आपकी जितनी एक्टिविटीज लगती है उस एक्टिविटीज को फिगर आउट करो. अब वो एक्टिविटी मैंने फिगर आउट की तो इस तरीके से देखिए, स्लीपिंग 6 आवर्स मैंने अज्यूम किया, बट आई विल टेल यू मैं इस चीज को कतई मानने को तैयार नहीं कि 6 घंटे लगते, क्योंकि तुम्हारे सर खुद को 8 घंटे की स्लीप हमेशा जरूरी होती थी. इवन इन एग्जाम डेज जब हमारे तो पेपर बैक टू बैक हुआ करते थे, एक दिन बीच में हॉलीडे नहीं होता था, तो मैं खुद 8 घंटे सोता था, मतलब सोता था डेफिनेटली एग्जाम डे 6 घंटे तक आ जाता था, बट मेरी स्लीप अगर नहीं हुई तो आई कैनॉट बी फ्रेश थ्रू आउट द डे. ये चॉइस आपका है कि आपको कितने घंटे लगेंगे, किसी और को मत पूछना. तुझे 6 घंटे, तुझे 4 घंटे, ये तुम्हारी स्टोरी है, तुमने लिखनी है. तो मैं यहां पर गाइड करने को नहीं हूं, बट ऐसा कहता है साइंस की 6 घंटे काफी है. मैंने 8 आवर्स लिए थे. नाउ गोइंग अहेड, पर्सनल केयर एंड ग्रूमिंग. You should know it that तुम कभी भी इससे ज्यादा टाइम इस पर वेस्ट नहीं कर सकते. आपको 1 घंटा मतलब 1 घंटे में रेडी हो जाना चाहिए. और आप अपने दिल से पूछो, जब आप सुबह क्लास को आते थे तब आप आधे से 1.25 घंटे में रेडी होकर आते थे. घर पर जाकर ये स्टोरी चेंज नहीं होनी चाहिए. Are you getting my point? So this I think I have given a surplus. Meals and eating up. अभी कुछ बच्चे आए मेरे पास यहां पर 20 मिनट में खाना खा के आया है. बराबर है, मैं आपसे वापस बता दूं कि यहां पर 1 घंटा भी मैंने एक्स्ट्रा दिया है. ये वाला पार्ट मैंने जरूर इसमें जोड़ा है, एक्सरसाइज और स्पोर्ट्स समथिंग. यस, सम लिटिल एक्सरसाइज एट द सेम प्लेस, अ योगा और व्हाटएवर इज नेसेसरी, सो दैट यू डोंट हैव एक और पेन इन योर बॉडी एंड यू आर फिजिकली फिट एंड अलर्ट थ्रू आउट द डे. सो आई हैव सेड एक्सरसाइज फॉर 1 आवर एंड द बैलेंसिंग आवर्स डजंट टर्न आउट टू बी 24, आई हैव रिटन 13 आवर्स. एग्रीड? ना आप तुम बोलोगे सर 13 आवर्स में तो बहुत एग्जॉस्ट हो जाता, थक जाता, इसका आंसर मैं आगे दूंगा, बट 13 आवर्स आपने पढ़ाई करनी चाहिए ऐसा मुझे लगता है. 22 आवर्स से 2 आवर्स आई हैव गिवन बफर फॉर यू. यू कैन ऑल्सो मेक इट अराउंड 11 आवर्स, आई हैव गॉट नो इश्यूज, बट दैट विल बी डिपेंडेंट ऑन समथिंग एल्स विच आई विल टेल यू इन लेटर स्लाइड्स. तो अभी सबको समझ में आया, बैलेंसिंग आवर विल बी स्टडी. जो मस्ट है वो करिए और बैलेंसिंग आवर विल बी स्टडी. जैसे अभी पुणे में कुछ बच्चे हैं वो हॉस्टल से अगर लाइब्रेरी आएंगे तो उनका कम्पिटिशन में भी टाइम जाएगा. That I understand. But balancing time will be studies. Apart from that, you are not going to do anything else. Am I communicating or not? Yes.
सो बॉयज एंड गर्ल्स लेट्स गो ऑन. नाउ लेट्स स्टडी एंड अंडरस्टैंड हाउ वी वुड बी स्टडिंग इन योर पीएल. मैंने पहले क्या किया, टाइम टेबल बनाना है. अब देखो टाइम टेबल बनाना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, डेफिनेटली इट इज नॉट अ रॉकेट साइंस, वेरी इजी. बट मैं आपको लिख कर दे दूं, उसको फॉलो करना रॉकेट साइंस से भी ऊपर की बात है. टाइम टेबल इज नॉट अ रॉकेट साइंस, मेकिंग अ टाइम टेबल इज वेरी इजी, बट उसको फॉलो करना रॉकेट साइंस के भी ऊपर की स्टोरी है. तो क्या क्या चीजें देख लेते बेटा. पहले आपने क्या करना है, ये सभी लोग लिख कर ले लीजिए अगर पॉसिबल है तो. फर्स्ट यू कैलकुलेट योर डेज अवेलेबल, यू कैलकुलेट इज योर डेज अवेलेबल. वेन एवर यू आर गोइंग टू स्टार्ट द स्टडीज यू कैलकुलेट द डेज अवेलेबल. उधर जाके पूछो क्या हो रहा है. सो स्टेप नंबर वन, व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू कैलकुलेट द डेज अवेलेबल. नाउ सपोज यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम फर्स्ट ऑफ द फेब्रुवरी, सो आई थिंक फेब्रुवरी 28, मार्च 31, अप्रैल 30, सो इट टर्न्स आउट टू अराउंड 90 डेज. 90 डेज माइनस इफ यू आर गोइंग टू हैव अ बीकॉम एग्जाम, लेट सब्सट्रैक्ट अनदर 10 डेज. सो इट टर्न्स आउट टू हाउ मच माई डियर फ्रेंड, 80 डेज. 80 डेज में से आई विल कीप सम बफर अराउंड 8 डेज और सो. ओके, बफर 8 दिन रख दिया मैंने. सो देन आई एम लेफ्ट आउट विथ हाउ मच, 72 डेज. दिस बफर विल टेक केयर ऑफ द टेस्ट सीरीज ऑल्सो. ओके, नाउ आई हैव गॉट 72 डेज. 72 मल्टीप्लाइड बाय वॉट एवर नंबर ऑफ आवर्स यू हैव डिसाइडेड टू स्टडी, लेट्स अज्यूम दैट यू हैव डिसाइडेड टू स्टडी अराउंड 12 आवर्स, 13 आवर्स, वॉट एवर इट इज, लेट्स अज्यूम 12 आवर्स. सो कैन समबडी गिव मी 72 इंटू 12 आवर्स कितना होता है. 864 आवर्स इज व्हाट यू हैव गॉट, राइट. नाउ 864 आवर्स यू हैव टू डिवाइड इट इनटू योर सब्जेक्ट्स डिपेंडिंग ऑन योर डिफिकल्टी लेवल, डिपेंडिंग ऑन योर डिफिकल्टी लेवल. नाउ लेट्स टेक एन एग्जांपल, यू फाइंड अकाउंट्स लिटिल डिफिकल्ट, कॉस्टिंग लिटिल इजी, व्हाटएवर यू हैव डिवाइडेड इट. नाउ व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू डिवाइड दिस 864 ऑन द बेसिस ऑफ द प्रोबेबिलिटी व्हाट यू थिंक इज डिफिकल्टी. तो मान लो तुम्हारे पास अगर 100 घंटे होते तो 100 में से आप इसको अकाउंट्स को कितने देते, आपको कवर करने 8 सब्जेक्ट्स. तो मैं लिख देता हूं अकाउंट्स, लॉ, कॉस्टिंग, टैक्स, देन यू हैव गॉट एफएम, आईटी, एसएम, ऑडिट एंड एडवांस्ड अकाउंट्स. ओके, नाउ लेट्स टेक एन एग्जांपल, अकाउंट्स विल रिक्वायर अराउंड 16% ऑफ द टाइम, costing will require around 15% of the time, law will require another 15% of the time, tax will require another 20% of the time, advance accounts will require another 16% of the time, fm will require 15% of the time, itsm 15% of the time and audit also 15% of the time. ab tum bologe sir 100 ke upar ja raha hai, tumhe kyu chinta karni hai, tumhare paas ratio mil gaya na, tum chinta kyu kar rahe ho, tumhare ko ratio mil gaya na, तुमको टोटल टाइम को इस रेशियो में बांट देना है. अब टोटल टाइम इस रेशियो में बढ़ गया, अब यह हुआ तेरा कंस्ट्रेंट, इसको पहले स्वीकार कर, इससे ज्यादा टाइम नहीं है. कुछ टाइम तो मैं यहां से निकाल कर दे दूंगा तुझे बफर में से, बट उसकी भी एक मर्यादा है, 8 घंटे के ऊपर तो नहीं है. कुछ टाइम यहां से भी निकल जाएगा बट उसमें भी मर्यादा है. यह बफर को ना देखते हुए कम से कम आप एक कंस्ट्रेंट में तो वर्क करके रेडी हो गए कि हाँ यह कंस्ट्रेंट है मेरा. Constraint is never a problem. Constraint तो पता है ना, problem कहाँ है वो. Complicated से complicated road construct करते वक्त यही चीज पता की जाती, constraint क्या है. Constraint अगर weak है तो ठीक है, weak है तो weak है, उसको improve करना पड़ेगा. Constraint is never a problem. Your attitude is a problem. So अब एक काम कर लेते हैं, take on your calculator, 16 plus 15 plus 15 plus 20 plus 16 प्लस 15 प्लस 15 प्लस 15 127. ओके, नाउ माय डियर फ्रेंड्स टेक ऑन योर कैलकुलेटर, 864 इंटू 16 डिवाइड बाय 127 108.85. मतलब तुम्हारे पास कितने घंटे मिले, 108 घंटे. डन.
अब इन 108 घंटों को आपको फर्दर डिवाइड करना है, डिवाइडेड इनटू व्हाट, रीडिंग वन, रीडिंग टू, रीडिंग थ्री, डिपेंडिंग अपॉन व्हाट यू नीड। तीन रीडिंग करनी है कि दो रीडिंग करनी है, कुछ बच्चों को दो रीडिंग सफिशियंट हो जाती है, कुछ बच्चों को तीन रीडिंग लगती है। सो यू हैव टू डिवाइड इट इनटू वन टू थ्री। आपको पीएल में जाने के पहले बता के भेज रहा हूं, तुम्हारी एक रीडिंग तो पक्के से होगी क्योंकि तुम सिंसियर हो, मुझे पता है एक रीडिंग तो पक्के से होगी। बट प्रॉब्लम वही है कि आप एक रीडिंग कर जाओगे एग्जाम में, जो आज पढ़ा हुआ होगा वो डायरेक्टली एग्जाम दिन आपको याद नहीं आएगा, रिवीजन नहीं हुआ तो तकलीफ है। अब तक बात पहुंची? तो 108 घंटे तुम्हारे पास अकाउंट्स के। अब तुम अपने दिल से पूछो क्या कहीं पर भी आप टाइम वेस्ट कर सकते हो क्या? नहीं, स्कोप ही नहीं है। यू कैन नॉट जस्ट वेस्ट टाइम, इधर वीडियो देखूं, ये देखूं, वो देखूं, कुछ नहीं। जो भी चीज करोगे इतनी एफिशिएंसी के साथ करना कि 108 घंटे, टाइम इज द कंस्ट्रेंट, उस टाइम में किसी तरीके से मेरे को फिट करनी चीज है। तो फर्स्ट पार्ट आपको क्लियर हुआ कि 108 घंटे। अब 108 घंटों को रीडिंग वन में डिवाइड कर दिया। रीडिंग वन में लेट्स टेक एन एग्जांपल, आई एम गोइंग टू गिव अराउंड 60 to 70 hours, 70 घंटे दिए मैंने, ठीक है। 70 आवर्स को अब आपको फर्दर डिवाइड करना है पर चैप्टर, एवरी चैप्टर यू विल हैव टू डिवाइड इट कि हाँ भाई कितना मुझे टाइम देना है। टाइम कम आएगा बट भरोसा मानिए, अगर आप ध्यान से करेंगे तो चीजें हो जाएगी। लास्ट रीडिंग में मैंने आपके लिए ऑलरेडी बफर निकाल के रखा हुआ, इसमें आपकी टेस्ट सीरीज भी हो जाएगी, आरटीपी भी इधर ही हो जाएगी, रिवीजन टेस्ट पेपर। तो मैंने अभी आपको क्या समझाने की कोशिश की बेटा, अगर अकाउंट्स के एंगल से बात करूं तो आपको पढ़ना होगा मॉड्यूल, सॉरी मॉड्यूल क्या, मैंने जो मटेरियल दिया वो, उसमें मैंने कोशिश की है कि सारे मॉड्यूल के प्रॉब्लम्स ले लिए। तो पहली चीज, बुक गलत मत सिलेक्ट करना, बुक एकदम क्लियर कट वही सिलेक्ट करना जिससे आप पढ़ने वाले एग्जाम के दिन। सो द फर्स्ट थिंग विच वी आर गोइंग टू सिलेक्ट इज द बुक। यू हैव सिलेक्टेड व्हाट, अकाउंट्स का टेक्स्ट बुक। देन माय डियर फ्रेंड, यू विल आल्सो हैव टू स्टडी आरटीपी, रिवीजन टेस्ट पेपर विच कम्स बिफोर द एग्जाम्स। एंड लवली पीपल, यू हैव टू राइट डाउन द टेस्ट सीरीज, चेक इट इफ यू आर एबल टू रिप्रोड्यूस द आंसर। अगर ये बात तय हो गई कि आप लिख पा रहे हो, बात खत्म होगी। दिस इज अ श्योर शॉट क्लियर कट वे ऑफ सक्सेडिंग इन द एग्जाम्स। होंगे मतलब होंगे। अब इसके अलावा मुझे बताओ, ये चीज हासिल करना मुश्किल है कि नहीं है? ये डेफिनेटली मुश्किल चीज है। 108 घंटों में तीन रीडिंग करना मुश्किल है। इसको अगर पहले से ही पता रखोगे दिमाग में तो शायद चीजें आसान हो जाए। कुछ बच्चे इस डर से शिफ्ट कर जाएंगे सिंगल ग्रुप पर, ये आपकी मिस्टेक नंबर वन होगी ना। एक ग्रुप पर कभी शिफ्ट मत करना अनलेस एंड अंटिल यू हैव गॉट अ क्लियर कट आइडिया व्हाई हैव टू शिफ्ट। ये रीजन नहीं होना चाहिए कि टाइम कम है, क्योंकि ये तो करते वक्त पता ही है ना कि भाई इतना ही टाइम है। हो सकती है चीजें, आपने दोनों ग्रुप के लिए प्रिपेयर किया है, आराम से दोनों ग्रुप की प्रिपरेशन हो सकती है। दिखने में ये घंटे कम दिख रहे हैं आपको, बट अगर कोई मुझे मौका दे, जेन्युइनली बोल रहा हूं एज अ फैकल्टी, 24 आवर्स में मैं अकाउंट्स पूरा पढ़ा सकता हूं। 24 आवर्स आई कैन टीच यू द अकाउंट्स, कंप्लीट अकाउंट्स, कॉन्सेप्चुअली टेक्निकली पूरा। तो बात मेरी भेजे में उतरी क्या तुम्हारे? दोनों ग्रुप देने हैं और बिल्कुल छोड़ना नहीं उस चीज को। अब देख लो कैसे बनेगा ये। सो फर्स्ट स्टडी के लिए इतने घंटे, इतने घंटे, इतने घंटे, एग्रीड। अब इस फर्स्ट स्टडी के बीच में आप क्या करोगे, इसको फर्दर ब्रेक डाउन करोगे किसमें, टॉपिक के बीच में, एग्रीड? यस। मेकिंग टाइम टेबल इज नॉट अ रॉकेट साइंस, बट ट्रस्ट अस, अधरिंग टू इट इज डेफिनेटली एज डिफिकल्ट एज फ्लाइंग अ रॉकेट। कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, मेक इट अ पॉइंट दैट यू आर डेफिनेटली गोइंग टू स्टडी फॉर दोज नंबर ऑफ पीरियड और उतना अच्छे से प्रिपेयर करोगे। अब मान लो किसी दिन गलती हो गई तो क्या करोगे? तुमको याद है मैंने 13 घंटे दिए थे आपके पढ़ाई के लिए, या 11 घंटे दिए थे आपके पढ़ाई के लिए, या 10 घंटे दिए आपके पढ़ाई के लिए। अगर किसी दिन आपका टाइम टेबल फॉलो नहीं हुआ, देन इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट यू हैव टू कवर इट इन द नेक्स्ट डे बाय गिविंग सम एक्स्ट्रा आवर्स और फिगरिंग इट आउट सम अदर वे कि मुझे किस तरीके से कवर करना। क्योंकि जैसे आप स्टैंडर्ड के साथ कंपेयर करते रहोगे ना कि भाई इतना मेरा होना चाहिए था, इतना हुआ है, देन यू विल बी एबल टू अचीव द टारगेट। हियर वी गो। सीए इंटरमीडिएट इज एक्सट्रीमली डिफिकल्ट बट नॉट इम्पॉसिबल। द ओनली सोल्यूशन इज एक्सटेंसिव स्टडी, वरायंस एनालिसिस। वंस यू हैव डिजाइंड अ स्टडी स्केड्यूल, कंपेयर योर एक्चुअल आउटपुट विद द स्केड्यूल, जरूरी है। और अगर आपके इसमें वरायंस आया, then if you have failed to achieve your target, make up for it on the following day by putting up some extra hours. Do not forget to reward yourself with a movie or a small outing if you are able to achieve more than your target. Doni cheeze kaam honi chahiye. If you have done a great job, if you have studied well, and if you have got that satisfaction, then definitely reward yourself.
गो फॉर अ मूवी, हैव सम स्मॉल आउटिंग, कोई एक छोटा सा शो देख सकते हो, इट शुड बी ऑल फाइन। भरोसा मानिए 3 महीने इतने मुश्किल नहीं होगे, बस आदत लगने पर की बात है। एक बार आदत लग गई चीजें आसान हो जाएगी। गोइंग अहेड नाउ, एक चीज मुझे बहुत बुरा लगता है, कैन यू सबमिट दिस, एक चीज मुझे बहुत बुरी लगती है, आप जहां जहां पर जरूरी हो आप पॉइंट लिख लेना। कई सारे बच्चे आंसर रट्टा मार कर लिख कर आने वाले, सीए कोर्स वो नहीं है जो बीकॉम में था। इंस्टीट्यूट वांट्स द मेंबर्स हु कैन थिंक। इफ यू कैन नॉट थिंक और तुम रट्टा मारकर लिख के आओगे तो मार्क्स नहीं मिलेंगे। क्यों फेल हो रहा है बच्चा ऑडिट में? अच्छा, लॉ के पेपर में क्या टफ क्या आया था इस बार? पेपर पैटर्न चेंज हो गया था बस, और क्या है? अब जिस बच्चे को लॉ का सेक्शन समझ में आया था वो तो रिप्रोड्यूस करके आएगा ना भाई आंसर, अपने अपनी लैंग्वेज में लिख के आएगा। तो एक हाथ पेपर तो कोई अलग आएगा, बट अगर आपको लॉजिक्स क्लियर है, अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है, देन डेफिनेटली यू विल बी एबल टू सॉल्व द पेपर। एक सबसे बड़ी गलती बच्चा क्या करता है वो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। बेटा मुझे अक्सर बच्चा ये पूछता है कितने घंटे पढ़ूं? उसका कोई फायदा नहीं है। तू घंटे 2 ही पढ़, मुझे कोई लेना देना नहीं है। तू घंटे 10 भी पढ़, मुझे कोई लेना देना नहीं। तू 18 घंटे पढ़, मुझे उससे भी कोई लेना देना नहीं है। बस मुझे लेना देना एक बात से कि उस घंटों में तूने कितने कंसेप्ट अच्छे से किए, तूने कितने पेपर्स पढ़े, कितनी रीडिंग हुई तेरी, ये मैटर करता है। सो एवरी डे डोंट गिव योरसेल्फ अ टारगेट ऑफ 18 आवर्स, 5 आवर्स, 10 आवर्स, नो, गिव योरसेल्फ अ टारगेट कि मैं ये वाली चीज कंप्लीट करूंगा। तू पढ़ता कितनी देर है मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। तूने कितने पेजेस कवर कर दिए? लॉ यू हैव टू रीड 500 पेजेस। 500 पेजेस में से बाय रिटेनिंग द कॉम्प्रिहेंशन अच्छी तरीके से तूने अगर 50 पेजेस का टारगेट रखा और अगर तू पढ़ लिया है तो आई थिंक यू हैव अचीव्ड अ टारगेट। 50 वाज एक्सॉर्बिटेंटली हाई, 50 नहीं होंगे, बट आई एम जस्ट ट्राइंग टू एक्सप्लेन यू। एग्रीड? क्या ग्रुप में पढ़ाई करनी चाहिए? यस, इफ यू आर एबल टू हैंडल इट तो आपकी मोनोटोनी ब्रेक होगी थोड़ी सी, ग्रुप में पढ़ाई कर सकते हो, बट मैंने बोला पढ़ाई, बातें नहीं, टाइम पास नहीं। तो कई बार मोनोटोनी ब्रेक करने के लिए यस ग्रुप में पढ़ाई हो सकती है, बट वो ग्रुप में पढ़ाई का मतलब ये है कि व्हेन यू गो फॉर कॉमन ब्रेक, चाय के ब्रेक के लिए वगैरह वगैरह, ऐसे जा सकते हो। कोई क्वेरी रही वो सॉर्ट आउट करनी तो वो यस, आई डेफिनेटली बिलीव दैट ग्रुप स्टडी वर्क्स वेल, इट वर्क्ड वेल फॉर मी एटलीस्ट। ओके, तो डिपेंड्स अपॉन यू कि हाउ कंफर्टेबल यू आर, उसके बेसिस पर आप कॉल ले सकते हो। सो ईच पर्सन हैज हिज ओन स्टाइल ऑफ स्टडिंग। यू मे लाइक स्टडिंग 2-3 सब्जेक्ट्स अ डे और मे गो ओनली फॉर 1 सब्जेक्ट पर डे। तो कुछ बच्चों का ये भी क्वेरी होता है कि 2-3 सब्जेक्ट लूँ या 1 सब्जेक्ट, इट्स योर ऑल कॉल। यू कैन टेक इधर सिंगल सब्जेक्ट और यू कैन टेक 2 सब्जेक्ट्स और 3 सब्जेक्ट। आई रिकमेंड टेकिंग 3 सब्जेक्ट्स, 4 घंटे के ब्रेक में 1 सब्जेक्ट, 4 आवर्स 1 सब्जेक्ट। आई रिकमेंड यू टेकिंग हाउ मेनी सब्जेक्ट्स? 3 सब्जेक्ट्स। गोइंग अहेड, स्टडिंग 1 प्रैक्टिकल एंड 1 थ्योरी इज अ कॉम्बो। सारे प्रैक्टिकल लोगे तो बाद में थ्योरी पढ़ते पढ़ते जान निकल जाएगी। प्रैक्टिकल तो हो जाएंगे बट थ्योरी नहीं पढ़ पाओगे और फिर थ्योरी निगलेक्ट हो जाती है। तो मैं हमेशा बोलता हूं कि कॉम्बो बनाओ प्रैक्टिकल और थ्योरी का। मूविंग ऑन, अच्छा दूसरी चीज, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कैसे पढ़ना है? यू शुड रीड 1 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अ डे, 45 मिनट्स, 30 मिनट्स, एवरी डे यू कैन डू 1 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ऑडिटिंग स्टैंडर्ड, एसेज। इस तरीके से अगर आप करोगे तो रेगुलरली हो जाएंगे सारे स्टैंडर्ड्स। बट डायरेक्टली स्टैंडर्ड को लास्ट में छोड़ देना तो बेटा जी, एक चीज अभी अकाउंट्स के पेपर के बारे में अभी बता देता हूं कि अकाउंट्स, ऑडिट एंड एडवांस अकाउंट्स मिलाकर अराउंड 60 मार्क्स पेपर वुड बी ऑन दिस थिंग्स। इट इज एज गुड एज 1 पेपर। आईटी का पेपर 50 मार्क का होगा आपका, इट इज मोर देन 1 पेपर। ग्रुप 1 अकाउंट्स में होगा फॉर अराउंड हाउ मेनी मार्क्स? 20 मार्क्स। ग्रुप 2 के पेपर में होगा फॉर अराउंड 20 मार्क्स, 40 मार्क्स यहां पे हो गए। और मेरे बच्चों ऑडिट में भी रेफरेंसेस के साथ में आएंगे तो 20 से 50 मार्क तो पक्के से बन ही जाते हैं। अब बात यह आती है कि बच्चा इतनी इंपॉर्टेंट चीज को नेग्लेक्ट कर देता है। मैं आपको बताऊं, अगर आपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का आंसर बराबर लिखा ना, इट विल क्रिएट अ वेरी गुड इंप्रेशन इन द माइंड्स ऑफ पीपल। सो द फर्स्ट थिंग विच आई एम गिविंग यू टू द स्टूडेंट्स ऑफ इंटरमीडिएट एंड ओल्ड सिलेबस स्टूडेंट, अब पुराने दिन गए बेटा, अब प्रॉब्लम पर जितना वेटेज नहीं होगा उससे ज्यादा वेटेज होगा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पर। तो मैंने कोशिश की थी कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अच्छे से कराए आपके, ध्यान रहे कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को वेटेज ज्यादा देना। इनफैक्ट शुरुआत आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से ही करनी चाहिए, जिससे अकाउंट्स की बात कर रहा हूं अभी मैं, जिससे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पर अच्छी कमांड आ जाएगी। इज दैट ओके? पूरा केस स्टडी बेस्ड है, किसका आंसर क्यों लिख रहे हैं पूरा दिमाग में क्लियर चाहिए, रट्टा नहीं चाहिए। जैसे हर एक वर्ड का मीनिंग नहीं समझ में आ रहा है, आगे नहीं जाना है। एवरी वर्ड रिटन विल हैव सम इंपॉर्टेंस देयर। गोइंग अहेड माय डियर फ्रेंड, सर डिफिकल्ट सब्जेक्ट का क्या करें? अब हर एक व्यक्ति का डिफिकल्ट सब्जेक्ट रहेगा। ऑलवेज रिमेंबर, टेक द बुल बाय हॉर्न।
पहले सबसे पहले डिफिकल्ट सब्जेक्ट लो, जो भरोसा मानिए आज आपको डिफिकल्ट लग रहा है, 3 महीने पहले, जाहिर सी बात है जैसे जैसे समय आगे जाएगा वो तो और डिफिकल्ट बनेगा ना, समय के साथ थोड़ी ना वो इजी बनेगा। आज आपके पास थोड़ा सा मार्जिन है टाइम उसको ज्यादा देने का, जो सब्जेक्ट मुश्किल है सबसे पहले उसको टैकल करो, अगर थोड़ा बहुत मार्जिन चाहिए तो पहले एक इजी सब्जेक्ट लो, बट सेकेंड नंबर पर तो डिफिकल्ट सब्जेक्ट होना ही चाहिए। डिफिकल्ट सब्जेक्ट अगर छोड़ दिया तो आगे जाके और डिफिकल्ट हो जाएगा। जो बच्चों ने पेपर दिए होंगे वो मेरी इस बात से स्वीकार करते कि एक आध टॉपिक कोई डिफिकल्ट था, वो टॉपिक हमेशा ही डिफिकल्ट रहा क्योंकि एग्जाम तक हम पढ़ के जाते ही नहीं थे उसको। और मैं तो ये मानता हूं कि हर एक सब्जेक्ट में हर चीज डिफिकल्ट नहीं होती, हर एक टॉपिक में हर चीज डिफिकल्ट नहीं होती, जितना ईजी उतना करके जाना। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? मूविंग ऑन फ्रेंड्स, अगर एक सेकेंड इमेजिन करना कि जो आपका डिफिकल्ट सब्जेक्ट है अगर आपने पहले वो कर दिया, जरा रिलीफ महसूस करो कि कितना रिलीफ आपको मिलेगा आफ्टर दैट सब्जेक्ट। यस और नो? जनरेटर पर चालू है क्या प्रश्न? अब नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चा पूछता है मुझे कि सर सुबह पढ़ाई करूं कि शाम को? जब आपकी मर्जी है तब करो, घर वालों की बात मत सुनो। मैं हमेशा रात को पढ़ता था, हमेशा, मेरे को सुबह उठकर कभी पढ़ने को नहीं जमा। इनफैक्ट सुबह क्लास होती है तो बच्चे जानते हैं कि मैं क्या करता हूं। आई एम सेइंग कि दिस इज ऑल योर पर्सनल कॉल। आपकी बॉडी को पूछना कि वो कब एक्टिव रहती है, कब सबसे ज्यादा सोच सकती है। देर इज अ साइकिल फॉर एवरी बॉडी। अगर आप रात को पढ़ सकते हो तो रात को पढ़ाई करो, अगर आप सुबह पढ़ सकते हो तो सुबह पढ़ाई करो। द कॉल शुड बी योर्स। बट मैं इतना जरूर बताने की कोशिश करूंगा कि पूरे दिन भर में ऐसे घंटे कुछ होने चाहिए जिस समय आपकी एफिशिएंसी एकदम पीक लेवल पर होती है, वो टाइम तो पढ़ाई का होना चाहिए, मतलब होना चाहिए। और वो आपको क्वेश्चन अपने आप को पूछना पड़ेगा, पीक लेवल समझते हो क्या? मतलब उस समय कोई भी चीज लिया और पढ़ने की कोशिश की तो साला क्लिक होता है, ऐसा पीक पीरियड होता है। एक और रूल ध्यान में रखना कि पढ़ते वक्त जो दिन भर में जो भी कुछ पढ़ाई किया है वो हर रोज शाम को सोने के पहले रिवाइज करके सोना है, मतलब सोना है। सर मेरा कुछ पार्ट पेंडिंग रह गया है आज का, हुआ नहीं है, स्टिल आई टेल यू स्टॉप इट। आप 45 मिनट्स एवरीडे रिवाइज करके सोना है, मतलब सोना है। जो भी दिन भर में किया है वो पूरा रिवाइज करके सोना है। सर मेरी बुक लाइब्रेरी में रह जाती है, सर हाउ विल आई स्टडी इट? सर मैं लाइब्रेरी में रख देता हूं फिर घर जाके सोता हूं। मेरे बच्चे बात ध्यान में रखना, शाम को सोने के पहले, या अगर आप लाइब्रेरी छोड़ के जा रहे हो तो लाइब्रेरी छोड़ के जाने के पहले 45 मिनट्स में पूरा का पूरा रिवाइज करना है, मतलब करना है। बिलीव मी इट विल टैंटमाउंट टू टू रीडिंग्स, और वो बहुत फास्ट होएगा, इट विल बी रिटेन्ड इन योर माइंड। डोंट लुक एट द क्लॉक, सबसे इंपॉर्टेंट है। मेजर बच्चा यही गड़बड़ करता है और मेजॉरिटी पेरेंट्स यही गड़बड़ करते हैं और सीनियर्स भी गाइडेंस में यही गड़बड़ करते हैं। डोंट लुक एट द क्लॉक। हाउ मेनी आवर्स पर डे डू यू नीड टू स्टडी फॉर सीए इंटर? डजंट मेक अ डिफरेंस, इट इज वेरी सब्जेक्टिव कॉल एंड यू हैव टू डिसाइड फॉर योरसेल्फ। इट इज नॉट द नंबर ऑफ आवर्स दैट मैटर्स बट द आउटपुट। तुमने उसमें दिया क्या? कुछ लोग बैठते हैं इधर 12 12 13 13 घंटे, बट उसमें आउटपुट क्या आता है मुझे पता है। आउटपुट हैज टू बी ग्रेट, देन व्हाटएवर नंबर ऑफ आवर्स यू स्टडी डजंट मैटर। और जब भी आउटपुट कम होने लगे, वेरी जेंटली टेल योर ब्रेन टू कम बैक एंड स्टार्ट स्टडिंग। ऐसा एक नहीं कई बार होगा कि आप पढ़ाई कर रहे हो और तब आपका दिमाग कहीं और भटक जाएगा, और हम ह्यूमन बींग है, ऐसा होने वाला है। थिंकिंग इज आर पावर, सो वेन एवर थिंग शिफ्ट डाउन कम बैक टू द ओरिजिनल लेवल एंड स्टार्ट स्टडिंग अगेन। मेक योर डेली टारगेट इन टर्म्स ऑफ द नंबर ऑफ टॉपिक्स पेजेस दैट यू विल कवर एंड नॉट इन द नंबर ऑफ आवर्स यू विल स्पेंड। घंटों का कोई लेना देना नहीं है, आप क्या कवर करोगे और अगर आपके लाइन ऑफ एक्शन में बैठता है तो वो चीज करनी है आपको। टेक ब्रेक बिफोर यू ब्रेक, राइट? अब देखो उस छोरी को देख रहे हो, राइट? शी डिड नॉट टेक ब्रेक एट द राइट टाइम एंड दैट इज द रीजन शी हैज ब्रोकन। अब गलती है उसकी? नहीं गलती नहीं है। गलती क्या है? गलती कुछ भी नहीं है। अनलेस एंड अंटिल वी टेक द ब्रेक एट द राइट टाइम विल नॉट बी एबल टू टैकल इट। सो ब्रेक कैसे लेना? ब्रेक उन्हीं चीजों का लेना बेटा कि जिससे आप रिफ्रेश हो। जबरदस्ती वाले ब्रेक कभी हेल्प नहीं करेंगे। फ्रस्ट्रेशन में लिया हुआ कदम हमेशा फ्रस्ट्रेशन में ही ड्रॉप करेगा, प्लान्ड तरीके से लिया हुआ कदम हमेशा आपको रिफ्रेश करेगा। मैंने देखा है बच्चों को ब्रेक लेते हो फ्रस्ट्रेशन में। फ्रस्ट्रेशन में क्यों लेना है?
उधर तक ही हैंडल करो जहां तक आप हैंडल कर पा रहे हो, एंड डिजाइन अ प्रॉपर ब्रेक एंड टेक द ब्रेक अकॉर्डिंगली। मैं इन बातों से सहमत नहीं हूं कि दिन भर पढ़ाई करना पड़ता है, क्योंकि मुझे पता है कि मन भटकता है, चीजें इधर उधर की तकलीफ होती है। सो टेक स्मॉल ब्रेक्स। ब्रेक क्या लेना है, इट इज योर केस। आई लिसन टू तबला व्हेन आई वांट अ ब्रेक, दो आई डोंट नो हाउ टू प्ले तबला, बट मुझे सबसे ज्यादा सूदिंग अगर कोई चीज है तो आई लिसन टू तबला एंड आई एम फ्रेश रिजिनोवेटेड अगेन। दैट वुड बी योर कॉल कि तुम्हें किस में मजा आता है। आर गेटिंग माई पॉइंट? लेट्स गो ऑन। सो स्टडिंग कंटिन्यूअसली फॉर मंथ्स विल ब्रेक विल डेफिनेटली टेक अ टोल ऑन यू। वंस इन अ वाइल प्लान मूवी विथ योर फ्रेंड्स, हैंग अराउंड इन द मार्केट, गो फॉर अ डिनर विथ योर पेरेंट्स, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। रिमेंबर वन मोर थिंग, इन पूरे पीरियड में 3 महीने में आपको हेल्थ का पूरा ध्यान रखना है। कोई भी ऐसा खाना नहीं खाना है जिसकी वजह से आपकी हेल्थ खराब हो। बी अटैच टू अ प्रॉपर डाइट, ज्यादा नहीं खाना है, कम खाए तो चलता है, मर नहीं जाओगे। आई एम टेलिंग यू, ज्यादा नहीं खाना है कि रसमलाई मिल रही भैया आज मेस में, चलो दबाओ, नहीं। हैव अ वेरी लाइट फूड एंड दैट विल बी एबल टू हेल्प यू आउट इन स्टडीज। बेटा चीज क्यों बोल रहा हूं, चलो मान लेते कि तीन दिन तुम बीमार हो गए, बहुत कॉमन बात बोल रहा हूं। 3 दिन कौन सी बड़ी बात है पूरी लाइफ में? टेक ऑन योर कैलकुलेटर, 3 × 13 इट टर्न्स आउट टू 39। 39 आवर्स मतलब क्लोज टू 40 आवर्स। तुम्हें पता है तुमने अकाउंट्स के लिए कितने घंटे दिए थे? 108 घंटे दिए थे, यस और नो? 108 घंटों में से 40 घंटे चले गए मेरे भाई, 3 दिन वेस्ट कर दिए। तो सर बीमार नहीं होना पॉसिबल है क्या? अपने हाथ में थोड़ी ना, पूरा का पूरा अपने हाथ में। मुझे बताओ, आपने यहां पर पुणे में क्लासेस किए थे, तुम इतनी बार बीमार पड़ गए, आपकी फैकल्टी कितनी बार बीमार पड़ती थी? नहीं, गलत बोल रहे हो तुम। आई एम सेइंग नॉट ऑफ अ सिंगल फैकल्टी, कंपेयर एट एन एवरेज, कितनी फैकल्टी बीमार पड़ती थी? यू गेटिंग माई पॉइंट? तो ये सब चीजें आपके हाथ में है, इट इज अ कंप्लीट प्लान। क्या मुझे बताओ, सचिन तेंदुलकर अगर जाएगा मैच खेलने के लिए, या बाकी के प्लेयर मैच खेलने के लिए जाएगा और उसके पहले बीमार पड़ जाए? मैंने आज तक ऐसा देखा नहीं कि कोई प्लेयर बीमार होता है। दे कैन गेट हर्ट, दैट इज अ डिफरेंट स्टोरी, बट बीमार होता है मैंने नहीं सुना ऐसा। सो मेक इट अ पॉइंट दैट कि आप अच्छे से खाना खाएंगे, ज्यादा खाना नहीं खाना, हैव अ लाइट फूड एंड दैट विल हेल्प यू आउट। वंस यू हैव डन विद योर फर्स्ट रीडिंग, नाउ यू हैव टू डू सेकेंड रीडिंग। बताओ अभी सेकेंड रीडिंग में क्या करोगे, क्या दिमाग में सेकेंड रीडिंग में क्या करोगे? ओके, जो हाईलाइट किया है वो पढ़ना है। ओके, आई एम सो सॉरी बट ये मेरे हिसाब से सही नहीं है। 108 आवर्स का आधा जो टोटल आवर्स था, उसमें से जितने आवर्स आपने फर्स्ट रीडिंग को दिए, सेकंड रीडिंग में उससे कम देना है, ठीक है? बट सेकंड रीडिंग में एक रूल ध्यान में रखना, जो हाईलाइट किया है सिर्फ उतना नहीं पढ़ना है। सेकंड रीडिंग में ऑल्सो यू हैव टू रीड एवरीथिंग, यू हैव टू रीड एवरीथिंग। सर कैसे पॉसिबल है? बट वो स्पीड नहीं होगी जो पहले वाली स्पीड थी। अब आपको चीजें क्लिक होने लगेगी क्योंकि आपने एक बार पढ़ लिया है। तो अभी सीपीटी में आपको पढ़ने के लिए दूंगा, मान लो आप पढ़ चुके हो। सीओजीएस आपने पहली रीडिंग में जितना टाइम दिया उतना टाइम सीओजीएस में वापस नहीं दे रहे हो आप, बट आप पढ़ोगे पूरा। सेकेंड रीडिंग माइंड इट, यू आर गोइंग टू रीड एवरीथिंग। सेकेंड रीडिंग में हाईलाइटेड पोर्शन नहीं पढ़ना, हाईलाइटेड पोर्शन से चीजें कनेक्ट नहीं हो पाती। तो सेकेंड रीडिंग के लिए पूरा इस तरीके से बुक को रीडिंग वन में ही ग्रूम कर लेना कि कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ताकि उस पर वेटेज डाला जा सके और वो आपके कनेक्टिंग पॉइंट्स बन सके। सो सेकेंड रीडिंग का पूरा बेस इज डिपेंडेंट ऑन फर्स्ट रीडिंग। फर्स्ट रीडिंग में मार्कर हाईलाइटर अंधाधुंध यूज ना करें, यूज वैसे ही करें जो आपको सेकेंड रीडिंग में हेल्प करेंगे। बट सेकेंड रीडिंग में आपको हाईलाइटेड पोर्शन के साथ में पूरी रीडिंग वापस करनी पड़ेगी। सेकेंड रीडिंग इज अ कंप्लीट रीडिंग, बट इट विल बी एट अ लॉट मोर फास्टर रीड देन व्हाट यू हैव डन इन द फर्स्ट रीडिंग। गोइंग अहेड, I have already said you review before sleeping, things reviewed just before dozing off will be retained for a longer period. Daily revision, devote around 40 to 60 minutes every day revising the previous day study. कहीं से भी आप revision करो, decide करो सोने के पहले या next day, but you should revise it whatever you have done the last day. The first revision should approximately take the half the time taken for the first time. You need to revise everything that you did initially. I repeat. You need to revise everything that you did initially. It is not half reading.
सेकेंड रीडिंग में सिर्फ टाइम कम होगा बट आपको पूरा का पूरा पढ़ना होगा जो कुछ भी आपने किया है. योर फर्स्ट रीडिंग मस्ट हैव हाइलाइटेड सम पैराग्राफ्स और टॉपिक्स इन थ्योरी दैट आर नॉट इंपॉर्टेंट. स्किप सच वाइल रिवाइजिंग. आई एम सेइंग जो आपने छोड़ दिया कि जो इंपॉर्टेंट है ही नहीं उसको छोड़ दो. जैसे मैं आपको पढ़ाता था तब मैं लिखता था ओनली फॉर इंफॉर्मेशन. एग्रीड? तो वो चीज अगर आप छोड़ना चाहो तो छोड़ दो. वाइल रिवाइजिंग प्रैक्टिकल सब्जेक्ट यू कैन अवॉइड सॉल्विंग कंप्लीट क्वेश्चन बाय डूइंग ओनली डिफरेंशियल ट्रीटमेंट्स. बट टॉपिक्स लाइक सिंगल एंट्रीज एंड ऑल यू हैव टू डू द कंप्लीट ट्रीटमेंट सो दैट यू अंडरस्टैंड द फ्लो ऑफ बैलेंसिंग. बट टॉपिक लाइक प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन एंड ऑल यू कैन ओनली सी द डिफरेंशियल ट्रीटमेंट विच हैव ऑलरेडी हाईलाइटेड. सिमिलरली इफ आई टेक यू द टॉपिक ऑफ कंपनी फाइनल अकाउंट. इन कंपनी फाइनल अकाउंट यू डोंट हैव टू सॉल्व द होल क्वेश्चन ऑफ द कंपनी फाइनल अकाउंट. यू कैन ओनली गो फॉर द डिफरेंशियल ट्रीटमेंट. अभी मैं थोड़ी देर में आपके पास आऊंगा कि टॉपिक्स में आपको कैसे कैसे जाना है और किस टॉपिक को कितना टाइम देना है, किस टॉपिक में कितने वेटेज हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं. सेकेंड रिविजन टेक हाफ द टाइम. वी हैव ऑलरेडी डन दिस. नाउ अकाउंट्स. एक्सपेक्टेशन लेवल ऑफ द इंस्टीट्यूट इज वेरी हाई. बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन लेवल. तुम्हें पता है अभी थोड़े दिन पहले हमारे प्रेसिडेंट का एक वीडियो सर्क्युलेट हुआ है, आपने भी देखा होगा, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि फाउंडेशन वो थोड़ा सा टफ कर देंगे, एंट्री लेवल टफ कर देंगे, बट इंटरमीडिएट दे विल गिव द हाई रिजल्ट्स एंड ऑल और फाइनल दे विल गिव द गुड रिजल्ट्स. क्योंकि अगर बच्चा जेन्युइन है तो डेफिनेटली करेंगे. अब मैं बताता हूँ इंस्टीट्यूट क्या करने वाली. मैं आपको कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, आप मुझे आंसर देते रहना. सीए इंटरमीडिएट का सिलेबस बड़ा है कि नहीं बड़ा है? ओके, तो सिलेबस बड़ा है. अब रूल सिंपल है, आपको क्या लगता है पूरा रिवाइज करने में आपको डर लग रहा है कि नहीं लग रहा है? लग रहा है. अब अगर ये डर लग रहा है तो जाहिर सी बात है कई सारे बच्चे जो पढ़ने वाले हैं पीएल में वो 100% नहीं कर पाएंगे. पेपर जो इंस्टीट्यूट के मटेरियल में है वहीं से आएगा, इतना मैं दावे से कह सकता हूं. या इंस्टीट्यूट ने जो कंसेप्ट डिस्कस किए वहीं से आएगा. पहले क्वेश्चन कैसे आते थे पता है क्या? डू पॉइंट एनालिसिस, मेरे एग्जाम का मुझे याद है, दो पैराग्राफ थे उस पर क्वेश्चन आ गया. दो पैराग्राफ पर प्रैक्टिकल क्वेश्चन आ गया, कुछ समझा ही नहीं क्या है. तुम्हारे पास तो अभी प्रैक्टिकल क्वेश्चन होते होंगे, बट हमारे जमाने में दो पैराग्राफ उस पर क्वेश्चन 16 मार्क्स, डोंट नो व्हाट टू डू. अब जो क्वेश्चन आएंगे वो इंस्टीट्यूट ने जो डिस्कस किए उसी पर क्वेश्चन आएंगे. और अगर मान लो नहीं आया ऐसा तो मान लेना कि वो पेपर डिफिकल्ट है और उस पेपर को लिख के आना जितना आपको संभव है, उसमें पासिंग परसेंटेज डेफिनेटली हाई रहेगा, जैसे पिछले बार लॉ के पेपर में हुआ. तो पेपर डिफिकल्ट आता है तो देन इट इज वेरी इजी टू गेट मार्क्स, but when the paper is easy it is difficult to get the marks. Are you getting my point? So easy paper ke waqt kya karna, pura paper complete karke aao. Aur difficult paper ke waqt kya rule hai ki jitna kar sakte ho, jitna aapka common sense lag raha hai uske basis par paper complete karke aao. Ab kya hota hai dekhiye, jab jo cheez aapki yahan se yahi se paper aayega to paper agar aap yahan se pura padh kar chale gaye institute ka to bharosa maniye aapko paper easy jayega. Ab aapko step ek hi karni hai ki you have to write fast, that's it. तो रूल नंबर वन क्या हुआ कि आपको इंस्टीट्यूट का एक भी चैप्टर छोड़ना नहीं है. मैंने क्या लिखा, द स्कोप ऑफ सिलेक्टिव स्टडी इज ऑलमोस्ट जीरो. ऐसे छोड़ना ही नहीं एक भी टॉपिक, कहीं पर भी टेस्ट कर देंगे. इसी सब्जेक्ट में नहीं, कोई सब्जेक्ट में नहीं छोड़ना है. नाउ लेट्स सी फॉर द पेपर पैटर्न. आई थिंक देर वुड बी अ मिक्सचर ऑफ थ्योरी एंड प्रैक्टिस बोथ. थ्योरी व्हेन आई रेफर आई से दैट इट वुड बी विथ रिगार्ड्स टू एएस. बाकी मुझे नहीं लगता कि बाकी और किसी चैप्टर में थ्योरी पर क्वेश्चन आएंगे, बट एएस पर थ्योरी क्वेश्चंस आ सकते हैं एंड प्रैक्टिकल. प्रैक्टिकल वुड बी मोर इंपॉर्टेंट. इज दैट ओके? नाउ बॉयज एंड गर्ल्स, 100 मार्क्स का एक बार अपन इंडेक्स से एक पेपर बना लेते हैं कि ऑप्शन मान लेते हैं कि 20 मार्क्स का आएगा, तो 120 मार्क्स का पेपर कैसे बनेगा. सो आई जस्ट ओपन अप द इंडेक्स एंड यू हैव टू राइट डाउन. First, I will be talking about Group 1 accounts. Okay. So, can you please write down the name of the topics? Ek kaam kar do, idhar ki index open kar do. Yes. Toh main aapko bata raha hoon. फ्रेमवर्क एंड इंट्रोडक्शन टू एएस एन एप्लीकेशन ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड. आई बिलीव देर वुड बी स्कोर समवेयर अराउंड 20 to 25 मार्क्स. 20 के नीचे नहीं जाएगा ये बात है, क्योंकि अभी भी ओल्ड सिलेबस में 20 मार्क के लिए आता है जबकि एएस कम है.
ओल्ड सिलेबस में एक ग्रुप में कितने एस है? नौ. नौ एएस में एएस 14, एएस 3, एएस 13 ये ऑलरेडी कवर्ड है. किसमें? इंडिविजुअल टॉपिक में. इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग कवर्ड है. ग्रुप वन की बात कर रहा हूं, ओल्ड सिलेबस की. जरा समझना पेपर कैसे बन रहा है ओल्ड सिलेबस का. उसके बेसिस पर हम इंटर का पेपर प्लांट करेंगे. एएस 13 ऑलरेडी कवर्ड है इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग में. एएस 3 कैश फ्लो स्टेटमेंट ऑलरेडी कवर्ड है. एएस 14 अमालगमेशन ऑलरेडी कवर्ड है. तो उनके पास ग्रुप वन के एएस कितने बचे जिस पर वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं जो अलग हो सकते हैं? तो आई विल टेल यू, इट इज एएस 2 इन्वेंटरी, एकदम सिंपल. एएस 1 डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी. एएस 9 रेवेन्यू रिकॉग्निशन. एएस 10 फिक्स्ड एसेट. पहले डेप्रिसिएशन हुआ करता था, वो भी निकल गया. तो मेरे हिसाब से सिर्फ 4 ही एएस बचे. और कोई एएस बचा है क्या बच्चों? मैं ओल्ड सिलेबस की बात कर रहा हूं. हाँ, एएस 7 राइट. एएस 7 कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट. 5 एएस पर बच्चों मुझे बताओ 20 मार्क मिलते हैं लगभग लगभग. हाँ चलो, 3 एएस में से भी एक थ्योरी क्वेश्चन आ जाते हैं, बट वो इतने मुश्किल नहीं है. 5 एएस पर 20 मार्क का क्वेश्चन आएगा, मतलब आएगा फर्स्ट. मूर्ख होते बच्चे जो एएस नहीं करके जाते. मेरे हिसाब से आपके पेपर में इंटरमीडिएट के 20 मार्क तो तय है, बट आई थिंक इट शुड बी 20 to 25 मार्क्स. सो यू कैन प्लीज राइट इट डाउन. एएस एन इंट्रोडक्शन टू एएस, आई बिलीव देर वुड बी 25 मार्क्स क्वेश्चन. तो इसको आपके टोटल टाइम में से कितना टाइम देंगे आप पढ़ने के लिए? अब इसको पढ़ने के लिए आप टाइम कम दे सकते हो. यू हैव टू गिव अराउंड 20% ऑफ द टाइम ऑफ द टोटल रीडिंग. इंट्रोडक्शन टू एएस, इंड एएस, फ्रेमवर्क एंड वॉट कंप्लीट एएस. देन माई डियर फ्रेंड, रिडम्पशन ऑफ डिवेंचर. रिडम्पशन ऑफ डिवेंचर, आई थिंक रिडम्पशन ऑफ डिवेंचर माइट बी आस्क्ड फॉर अराउंड 10 to 12 marks. It is an important topic which you should study. Write down redemption of debenture. You should only study after you have studied investment accounting. Investment accounting ko padhne ke pehle redemption of debenture na padhe. Aapki textbook mein first 5 questions are completely devoted for the basics. Pehle 5 question karne ke baad mein agle question par jaye. Topic ko divide kare redemption of debenture mein redemption by conversion. ये वाली चीज बहुत इजी है. और रिडम्पशन बाय कन्वर्जन में यू विल बी डेफिनेटली एबल टू गेट अराउंड 3 to 4 क्वेश्चंस राइट. आई होप यू हैव गॉट माय पॉइंट. तो बेटा रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, आई विल टेल यू, यू हैव टू स्टडी इट फॉर 10 to 12 मार्क्स. यू हैव टू डिवाइड इट इनटू 2 पार्ट्स. द फर्स्ट पार्ट इज फर्स्ट 5 बेसिक क्वेश्चंस. द सेकंड पार्ट इज बाय कन्वर्जन एंड द रिमेनिंग पार्ट इज व्हेन यू परचेस योर ओन डिबेंचर. यू कैंसल देम, यू इन्वेस्ट देम, एंड माय डियर फ्रेंड यू कैन सेल देम. सो दैट इज अबाउट रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर. देन माय डियर फ्रेंड, प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन, इजी टॉपिक. प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन तब पढ़ना जब आप बहुत थके हुए हो और आपके पास ऐसा लग रहा है कि अब क्या करूं, बहुत बोर हो रहा हूं. तो प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन करना. प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन आया तो ठीक, नहीं आया तो ठीक. आने के चांसेस 50-50 है. एग्रीड? जैसे रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर के बारे में मुझे लगता है कि आएगा ही, बट माय डियर फ्रेंड प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन के आने के चांसेस आई थिंक इट इज 50-50. इन्वेस्टमेंट अकाउंट, अगेन माय डियर फ्रेंड, इन्वेस्टमेंट अकाउंट की चांसेस भी 50-50 है. बट इन्वेस्टमेंट अकाउंट को अगर आप पढ़ लोगे तो आपको कितने टॉपिक अच्छे से कवर हो जाएंगे सुनिए. डिबेंचर अकाउंट क्लियरली हो जाएगा, म्यूचुअल फंड अच्छे से हो जाएगा, एनबीएफसी भी अच्छे से हो जाएगा, बैंकिंग में भी इन्वेस्टमेंट का एक पार्ट है. तो बेटा जी, इन्वेस्टमेंट अकाउंट का क्वेश्चन कहीं ना कहीं से तो उतरेगा. इस वजह से इन्वेस्टमेंट अकाउंट को डायरेक्टली नहीं भी आया क्वेश्चन तो इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं से उतरेगा. इज दैट ओके? सो इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग इज इंपॉर्टेंट. इंश्योरेंस क्लेम, इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग 50-50 बोला मैंने. नाउ इंश्योरेंस क्लेम, आई थिंक देर वुड बी अ डेफिनेट क्वेश्चन ऑन इंश्योरेंस क्लेम. मतलब अब मैं बता रहा हूं कि 3 टॉपिक में से एक डेफिनेट क्वेश्चन रहेगा. कौन से 3 टॉपिक मेरे बच्चों? रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन और इन्वेस्टमेंट, सॉरी प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन, इन्वेस्टमेंट अकाउंट और इंश्योरेंस क्लेम. इन तीनों को मिलाकर एक ना एक क्वेश्चन तो पक्के से बनेगा. डन, गोइंग अहेड. हायर परचेस एंड इंस्टॉलमेंट सिस्टम, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक बट वेरी इजी टू स्टडी. तो अब कुल मिलाकर तुम्हारे हाथ में 4 इजी टॉपिक आ गए. 4 इजी टॉपिक मेरे हिसाब से यू विल बी एबल टू स्टडी देम इन नॉट मोर देन 15 to 20 आवर्स. 15 घंटों में आप वो कर सकते हो. कौन से टॉपिक बेटा जी? प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन 3 घंटे, इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग 5 आवर्स, इंश्योरेंस क्लेम्स 5 आवर्स एंड हायर परचेस एंड इंस्टॉलमेंट सिस्टम रिमेनिंग 3 to 4 आवर्स. तो 15 घंटे में ये आपके 4 टॉपिक हो जाएंगे. डिपार्टमेंटल अकाउंट करने के पहले हमेशा ब्रांच अकाउंट करना.
ब्रांच अकाउंट पर लिख कर ले लीजिए, देर वुड बी अनदर क्वेश्चन ऑफ 16 मार्क्स. 10 से 16 मार्क का क्वेश्चन ब्रांच अकाउंट पर रहेगा. ब्रांच अकाउंट को हमेशा डिवाइड करना 3-4 हिस्सों में, राइट? फर्स्ट डिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट. डिपेंडेंट के 4 हिस्से करना, दैट इज डेटर्स मेथड, स्टॉक एंड डेटर्स मेथड, एंड देन होलसेल प्राइस मेथड, एंड व्हाट लास्ट, फाइनल अकाउंट. इसके बाद में जब आप इसमें जाओगे इंडिपेंडेंट ब्रांच में, तो AS 11 एंड द रिमेनिंग एंट्रीज. इस तरीके से अगर इस चैप्टर को डिवाइड कर दोगे तो यू विल बी एबल टू वाइंड अप दिस टॉपिक इन अराउंड से 10 आवर्स और सो. 10 घंटे में आप इस टॉपिक को वाइंड अप कर सकते हो, प्रोवाइडेड यू आर गोइंग टू सॉल्व ईच एंड एवरी टॉपिक. आई एम ट्राइंग टू सेल से दैट 2 घंटे आप पढ़ोगे और कितने दिन पढ़ोगे, 5 दिन. मैंने ये टॉपिक क्लास में जब मैं कवर कराता हूं तो आई टेक अराउंड 9 डेज ऑफ 2 आवर्स ईच, जिसमें आपने खूब टाइम पास भी किया. 9 डेज ऑफ 2 आवर्स ईच, मैंने 18 घंटे लिए, तुम कितने घंटे लोगे? 10 घंटे. 10 घंटे में ये टॉपिक आराम से हो सकता है. प्रिपरेशन फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड, ईच एंड एवरी क्वेश्चन नीड्स टू बी सॉल्व. आई बिलीव इस पर भी 10 से 16 मार्क का क्वेश्चन आ सकता है. इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स, टेन टू 16 मार्क्स क्वेश्चन आई थिंक देर वुड बी देर. हाँ, आ रहा हूं. देन व्हाट इज द नेक्स्ट वन? डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म, देर विड ऑल्सो बी अराउंड 10 to 16 मार्क्स. अब इनकम्प्लीट रिकॉर्ड पूरा एक चैप्टर ही है, इसमें ऐसा कुछ बाइफर्केशन करके पढ़ नहीं सकते. बट बेटा जी, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म यू कैन स्टडी इट. होल फर्म इज सॉल्वेंट, सम पार्टनर्स आर इनसॉल्वेंट, होल फर्म इज इनसॉल्वेंट, देन माय डियर फ्रेंड पीसमेल डिस्ट्रीब्यूशन, उसमें मैक्सिमम लॉस मेथड और अमालगमेशन, सॉरी मैक्सिमम लॉस मेथड एंड प्रोपोर्शनेट कैपिटल मेथड एंड अमालगमेशन ऑफ फर्म. इस तरीके से इसके 5 हिस्से हुए. तो 5 हिस्सों को वापस अनदर यू हैव टू टेक अराउंड 10 आवर्स एंड यू हैव टू स्टडी. पहले 3 चीजें आप आराम से कर पाओगे, बट बची हुई चीजों के लिए आप 8 से 10 घंटे सफिशियंट हो जाएंगे. आई रिपीट, 8 to 10 आवर्स, क्योंकि आपको याद है ना 108 घंटे दिए थे. 108 घंटों में से 20% टाइम तो चला गया AS के लिए, सिंगल एंट्री ब्रांच अकाउंट और ये, इसके लिए चले गए अनदर 30 आवर्स. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? 30 घंटे. 15 घंटे चले गए बाकी की चीजों के लिए, 15 से 20 घंटे इन चीजों के लिए. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? यस. इसके अलावा आप जो आपके टॉपिक रहते हैं, कौन सा टॉपिक छूटा अभी, और एक कैश फ्लो, और कौन सा छूटा? कंपनी फाइनल अकाउंट में गए, बोनस वगैरह कंपनी फाइनल अकाउंट में गए. सो कैश फ्लो डू आफ्टर सिंगल एंट्री, व्हाट इज द नेक्स्ट वन? कंपनी फाइनल अकाउंट, कंपनी फाइनल अकाउंट यू हैव टू डू लास्ट. बोनस उसी का पार्ट होगा और राइट शेयर्स भी उसी का पार्ट होगा. राइट शेयर्स की ओनली थ्योरी है. कैश फ्लो स्टेटमेंट यू हैव टू गिव अनदर 8 to 10 आवर्स एंड कंपनी फाइनल अकाउंट यू हैव टू गिव अराउंड 5 to 6 आवर्स. चलो एक बार अभी समरी बना लेते कि कितने घंटे हो गए. डिपार्टमेंटल बेटा ब्रांच के साथ में करेंगे आप. देख लो अभी AS प्लस इंडेस. AS प्लस इंडेस मतलब इंडेस का सिर्फ इंट्रोडक्शन है. मुझे इस बार लगता है कि इस पर क्वेश्चन आएगा, इसलिए इंडेस भी बोल रहा हूं. सो आई विल टेल अनदर हाउ मच. 108 का नहीं, AS इंडेस सारे मिलाकर 108 का 20% टाइम कितना है? 20 आवर्स लिख दूं? ओके. सिंगल एंट्री, डिबेंचर्स, सिंगल एंट्री, डिबेंचर्स और कौन सा है? और कौन सा टॉपिक बताया था? कैश फ्लो स्टेटमेंट, ब्रांच अकाउंट, इन सभी के लिए मिलाकर मैंने दे दिए 40 आवर्स. सर अब तो यहां पर गड़बड़ हो गई, क्योंकि हमने टोटल टाइम कितना दिया था सर? 108 आवर्स. 108 आवर्स में से सर 60 आवर्स तो इधर ही हो गए. एग्रीड? नाउ लेट्स गो ऑन. अभी मैं आपको बताता हूं इसको क्या करना है. प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन, हायर परचेस, इंश्योरेंस क्लेम, इन्वेस्टमेंट. एग्रीड?
इसके लिए मैंने बताया था मिलाकर 15 घंटे. एग्रीड? देन माय डियर फ्रेंड यू हैव गॉट कंपनी फाइनल अकाउंट. इसके लिए मैंने बताया था अराउंड 5 to 6 hours. और कोई टॉपिक रह रहा है बेटा? देख लो एक बार. ब्रांच प्लस डिपार्टमेंट इधर ही है. हाँ, पार्टनरशिप इधर आ जाएगा. प्रॉब्लम की सीवियरिटी समझ में आ रही है क्या? 106 घंटे मेरा कंस्टेंट है. 106 के ऊपर तो जा नहीं सकता, 108 के ऊपर तो जा नहीं सकता, या थोड़ा सा 108 के ऊपर भी गया तो 110, 120. अब उसके अंदर फर्स्ट रीडिंग मेरे कितनी हो रही है? दो. ये टॉपिक 40 आवर्स, मतलब तुम्हें पता है कि सिंगल एंट्री के मैं कितना बोल रहा हूं? 2 आवर्स फॉर 5 डेज. सिंगल एंट्री आपने किया हुआ है, आपको आइडिया होगी कि किस चिड़िया का नाम है. डिबेंचर 2 घंटे फॉर हाउ मेनी आवर्स? 5 डेज. तो पहला हिमाकत ये ना करे कि बुक कोई गलत सिलेक्ट ना करे. बुक क्लियर है, जो आपको मटेरियल दिया गया वो आपको पढ़ना है, और अगर देखना है तो ओवरव्यू कर चले जाना है. किसके थ्रू? मॉड्यूल. अब यहां पर दो टाइप के बच्चे होंगे क्लास में बैठे हुए. एक बच्चा वो होगा जिसने सर की बात मानी, जैसे बोल रहे थे कि भाई क्लास में जो जो चीजें हो रही है उसको पढ़ ले तो चीजें आसान हो गई. जिन बच्चों ने ऑलरेडी क्लासेस के साथ पढ़ाई की समय निकालकर, उनके लिए इट वुड बी वेरी इजी कि आपकी जो टॉपिक्स ऑलरेडी हो चुके हैं उसको थोड़ी सी देर के लिए साइड में रखें, जो टॉपिक आपके नहीं हुए आपको वो पढ़ना है. बट ऐसा कुछ बच्चा है, मान लेते हैं कि उसने पढ़ाई नहीं है, ऐसे होते हैं ना, लाइक जिसने पढ़ाई नहीं है, निवान था, आराम था, तो उसके लिए रूल ऐसा है कि जो इजी टॉपिक है वो उसको शिफ्ट करे सेकेंड रीडिंग में, और जब फर्स्ट रीडिंग करेगा तब इत्मीनान से, इज्जत से, व्यवस्थित फर्स्ट रीडिंग उन टॉपिक्स का करे जो मुश्किल है. मुश्किल टॉपिक को अपने कब्जे में ले ले, और जो इजी टॉपिक है उसके भी हर एक क्वेश्चन करने के. जितना इजी टॉपिक यहां पर एकोमोडेट कर सकता है फर्स्ट रीडिंग में, ठीक है, अदरवाइज उसको सेकंड रीडिंग में पुश कर दे. या ऐसा भी हो सकता है कि फर्स्ट रीडिंग में उसको अच्छे से कर ले और सेकंड रीडिंग में उसको ना करे, डायरेक्टली करे उसको थर्ड रीडिंग में. बट कुछ ना कुछ जुगाड़ तो करना पड़ेगा. आप ऐसा एक भी सब्जेक्ट के लिए नहीं पढ़ेंगे कि एक सब्जेक्ट दूसरे सब्जेक्ट के कॉस्ट पर, एक सब्जेक्ट दूसरे सब्जेक्ट के कॉस्ट पर नहीं पढ़ना है. मतलब ITSM का टाइम निकालकर अकाउंट्स में डाल दिया, ऐसा कभी मत करना. लास्ट में यही होता है, एक सब्जेक्ट छूट जाता है और होता ही नहीं है, और उससे कॉन्फिडेंस डैम्पन हो जाता है. यहां पर अपने को हर एक सब्जेक्ट में पास होना पड़ता है. तो ये हुआ बेटा जी ग्रुप वन का प्लान. और मेरे हिसाब से पासिंग के लिए बच्चों ने कंपलसरी AS करने, कंपलसरी सिंगल एंट्री, डिवेंचर, कैश फ्लो स्टेटमेंट, पार्टनरशिप, ब्रांच, डिपार्टमेंट करना है, मतलब करना है. और मैं आपको इधर दावे के साथ लिख कर दे सकता हूं आप पास हुए. देख लो खुद टोटल 20 मार्क पक्के से आएगा. सिंगल एंट्री 12 मार्क्स पकड़ के चलता हूं, डिबेंचर 12 मार्क्स के पकड़ के चलता हूं, कैश फ्लो स्टेटमेंट 12 मार्क के लिए, पार्टनरशिप 12, ब्रांच 16, डिपार्टमेंट 4 मार्क्स. लेट्स टेक एन एग्जांपल, 20 प्लस 36 क्या 48 प्लस 16 प्लस 4 कितना आएगा? 88 मार्क्स का तो मैं आपको गारंटी बोल रहा हूं कि आपकी पढ़ाई होगी. बट पढ़ाई ऐसे करना ना सर कि जब आप पेपर लिखने जाओ ना तो फिर उसमें आपका कोई हाथ ना पकड़ पाए इस 88 मार्क्स के लिए. और ये पॉसिबल है. जिन बच्चों ने ओल्ड पेपर दिए, मैं जो बोल रहा हूं इट मेक्स सेंस. पेपर एक्चुअली प्रिडिक्ट किया जा सकता है. जो चीजें इंपॉर्टेंट है वो इंपॉर्टेंट है, वो आएगी, पेपर उसी में से सेट होगा. बट वो जो टॉपिक आपने कर लिया अब उसमें आपका कोई हाथ नहीं पकड़ सकता, उसमें आपकी स्पीड कोई नहीं पकड़ सकता, उसमें आप ऐसा नहीं बोल सकते कि मॉड्यूल का ये प्रॉब्लम छूट गया ना, अब कोई ऑप्शन नहीं उसमें. अब वो करना है मतलब करना है, जाहिर सी बात है. 88 मार्क्स अगर आपके अच्छे से कवर हो गए तो जिन्होंने CPT का पेपर दिया था उनको याद होगा कि 60 मार्क के पेपर लिखने के बाद में अगर 10 मार्क छोड़ के आ जाओ तो कोई दिक्कत नहीं है, प्रोवाइडेड 50 मार्क्स इज रिटन प्रॉपरली, देन इट डजंट कैरी अ प्रॉब्लम. आई होप ग्रुप वन पेपर यू हैव अंडरस्टूड व्हाट यू आर गोइंग टू डू इट. स्टेप नंबर 1, यू आर गोइंग टू स्टडी AS एवरी डे 1. Step number 2, you are going to study the difficult topics first. Step number 3, in case you have not done the easy topic, you shift it to the second reading or you shift it to the first reading by compromising it in the second reading. किसी भी हालत में जो RTP आएगी वो RTP कर जाना है, मतलब कर जाना है. RTP भी इंस्टीट्यूट का मटेरियल होता है, वो आपको कर जाना है. तो कितनी चीजें करनी है बेटा बताओ? पहले डिफिकल्ट टॉपिक्स AS एवरी डे, एक भी चीज ऑप्शन में नहीं जाएगी. अगर इजी टॉपिक नहीं जम रहे तो कहां पे शिफ्ट कर दोगे? रीडिंग 2 या रीडिंग 1 में, एंड डायरेक्टली डू इट इन द थर्ड रीडिंग. और उसके बाद में आपको RTP भी करनी है थर्ड रीडिंग के वक्त. और जो मैंने 8 डेज बफर दिए थे उस दौरान आपको पेपर भी लिखना है. आई होप यू गॉट माई पॉइंट. चले भी आगे. मेरी अगर बात मानो तो हर रोज 13 घंटे देना,
क्यों मैं आपको रीजन बता रहा हूं, किसी दिन अगर आपकी पढ़ाई कम हुई तो 2 घंटे आपके पास बफर है, 2 या 3 घंटे आपके पास बफर हो जाएंगे। अब 2 या 3 घंटे मल्टीप्लाइड बाय अगर मैं 10 डेज कर लूं तो 30 आवर्स आई विल बी एबल टू जनरेट इट। शुरुआत में इस फंटाबुलस प्लानिंग नहीं करने की, 18 घंटे पड़ेगा, 16 घंटे पड़ेगा, नहीं होता पॉसिबल। तो हर रोज का अगर टारगेट दिमाग में रहेगा ना तो उसको रिकूप करने के लिए अगले दिन अपने आप बैठ जाना, और बिल्कुल भी मार्जिन मत छोड़ना कि मैं बैठूंगा नहीं। लिख लिख कर सॉल्व करना, क्योंकि उससे आपकी स्पीड बढ़ेगी। लिखना भले ही रफ में, बट लिखकर सॉल्व करना। दैट इज अबाउट ग्रुप वन। देख लो, एवरी क्वेश्चन ऑफ द स्टडी मॉड्यूल शुड बी कवर्ड। ट्राई टू कवर एज मेनी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम एज पॉसिबल। आरटीबी शुड बी कवर्ड इन डेप्थ। प्लान शुड ऑल्सो इंक्लूड टाइम फॉर 1 मॉक पेपर। रेखा सुतार AIR1, शी ऑल्सो रोट द पेपर। मेजोरिटी ऑफ द पीपल आई नो हु पास्ड रोट द पेपर। सो राइटिंग द पेपर इज मस्ट। नाउ वेरी ब्रीफली विल गो टू द ग्रुप टू एज वेल एंड मेक अ प्लान फॉर हाउ वी आर गोइंग टू स्टडी विथ ग्रुप टू। सो ग्रुप टू एडवांस्ड अकाउंट्स, वॉट आर द नेम्स ऑफ द टॉपिक? यू मस्ट बी हैविंग द इंडेक्स। कैन यू प्लीज शेयर इट विथ मी? फर्स्ट वन AS करना ही है, 20 मार्क्स, 22 to 25 मार्क्स। सेकेंड ESOP, बायबैक, अंडर राइटिंग, अमालगमेशन, रिकंस्ट्रक्शन, लिक्विडेशन, जनरल इंश्योरेंस। जनरल एंड लाइफ इंश्योरेंस में साथ में ले लेता हूं। बैंकिंग, NBFC, म्यूचुअल फंड्स, होल्डिंग सब्सिडरी, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। जो अभी आप इस सब्जेक्ट के लिए कर रहे हो और अकाउंट्स के लिए किया, वैसे ही आपको रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग जाकर अपने अपने फैकल्टी से रिक्वेस्ट कर पूछ ले कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो किस तरीके से आप क्वेश्चन पूछते हो वो मैटर करता है। फैकल्टी को डिस्करेज मत करो कि सर कौन सा पढ़ू। फैकल्टी को सिर्फ ये पूछो सर कि कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है। अब ये टॉपिक क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि शायद आपके पास इसका पहले का कोई रीडिंग नहीं है, कोई आइडिया नहीं है। जैसे मैंने इधर अभी बजा के बोला, अबे AS करना है मतलब करना है, वो ऑप्शन में नहीं है। हर रोज करना है मतलब करना है, तो AS तुम अभी क्लियर हो गए दिमाग में कि AS करना है। ग्रुप वन में भी आपको कुछ टॉपिक के नाम पता है कि वो करने है मतलब करने, क्योंकि वो एग्जाम में आएंगे। तो वैसे हर एक फैकल्टी को पूछ लेना, क्योंकि वो कई सालों से पढ़ा रहे तो आपको बता पाएंगे कि कौन सा टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। पहले वो चीज को करना है ABC एनालिसिस से जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक बार वो कवर हो गई चीजें तो हम बाकी की चीजें भी करेंगे, बट ध्यान रहे तुम रूल फॉलो करोगे तुम एक भी चीज ऑप्शन में नहीं छोड़ोगे। एडवांस्ड अकाउंट्स का प्लान ये होगा कि यू आर डेफिनेटली गोइंग टू डू अमालगमेशन, रिकंस्ट्रक्शन, जनरल एंड लाइफ इंश्योरेंस एंड बैंकिंग। इस पर हमेशा क्वेश्चन रहे दोनों में से कोई एक। होल्डिंग कंपनी एंड वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। ऑफ कोर्स आई विल आल्सो इंक्लूड लिक्विडेशन। तो मैंने कितने टॉपिक इंक्लूड कर लिए बेटा जी? अमालगमेशन, दिस इज जनरली आल्सो 16 मार्क। रिकंस्ट्रक्शन और अमालगमेशन में से एक जुगलबंदी होती है 16 मार्क की। रिकंस्ट्रक्शन और अमालगमेशन में दोनों में से एक जुगलबंदी होती है, और अगर मान लो दोनों एक साथ आने वाले तो रिकंस्ट्रक्शन पर मुझे लगता है 6 से 8 मार्क के ऊपर नहीं आना चाहिए। देन माई डियर फ्रेंड, लिक्विडेशन अनदर 10 मार्क्स। जनरल एंड लाइफ इंश्योरेंस मिलाकर आपको मिलेंगे 16 मार्क। जनरल लाइफ इंश्योरेंस एंड बैंकिंग दोनों में से मिलाकर आपको कितने मिलेंगे? 16 मार्क। बट इस टॉपिक में से क्वेश्चन आएंगे मतलब आएंगे, बैंकिंग और क्या, जनरल एंड लाइफ इंश्योरेंस। होल्डिंग कंपनी डेफिनेटली 16 मार्क्स। वैल्यूएशन ऑफ गुडविल अनदर 10 मार्क्स। अब इसमें से मेरा प्रायोरिटी क्या होगा? पहला तो AS, फर्स्ट आई वुड गिव व्हाट? AS। सेकेंड आई वुड गो फॉर अमालगमेशन, रिकंस्ट्रक्शन, लिक्विडेशन। एक बार टोटल ले लो बेटा, 20 plus 16 plus 6 plus 10 plus 16 plus 10 कितने मार्क्स हो गए? 94 मार्क्स के बारे में मैं दावे के साथ बोल सकता हूं आएंगे मतलब आएंगे बाय एंड लार्ज। अंडरराइटिंग, ESOP, बायबैक, अंडरराइटिंग कभी आता है कभी नहीं आता है, ESOP कभी आता है कभी नहीं आता है, इजी लेवल वाला। CA फाइनल में जो ESOP गाइडेंस नोट से कवर था, ग्रेडेड ऑप्शंस वगैरह वगैरह,
वो हमेशा आता था, बट अभी के लिए मुझे लगता है कि अंडर राइटिंग इज इंपॉर्टेंट, सॉरी अंडर राइटिंग इज इजी टॉपिक, म्यूचुअल फंड एनबीएफसी आर ऑल इजी टॉपिक्स. तो इनमें से ये टॉपिक कौन सा, अंडर राइटिंग, म्यूचुअल फंड, एनबीएफसी आर इजी टॉपिक. वैल्यूएशन ऑफ गुडविल आई विल से टेक इट एट द लास्ट, क्योंकि इसमें अकाउंट्स के लॉजिक फ्लो नहीं होते, इसमें वैल्यूएशन है. सो वैल्यूएशन ऑफ गुडविल आई विल आस्क यू टू डू एट द एंड. और अगर वैल्यूएशन ऑफ गुडविल और इसॉप में अगर कोई हमको ऑप्शन चाहिए तो यू शुड गो फॉर इसॉप. यू शुड डेफिनेटली गो फॉर व्हाट, इसॉप. देयर इज अ रीजन. इसॉप और बायबैक अकाउंटिंग से रिलेट करता है. वैल्यूएशन ऑफ गुडविल में अजम्पशन चेंज हुआ, अलग अलग स्टाइल से उसकी वैल्यूएशन निकलती रहती है और उसमें आपको कॉन्फिडेंस नहीं आता कि आंसर मेरा सही है कि नहीं है. सो यू गोइंग टू गो फॉर व्हाट माय डियर फ्रेंड, एएस, एमालगमेशन, रिकंस्ट्रक्शन, लिक्विडेशन, जनरल एंड लाइफ इंश्योरेंस, बैंकिंग, होल्डिंग सब्सिडरी एंड वैल्यूएशन ऑफ गुडविल. वैल्यूएशन ऑफ गुडविल को आप रिप्लेस कर सकते हो बाय इसॉप और बायबैक ऑल्सो. स्टिल यू विल बी एबल टू एटलीस्ट राइट द पेपर 94 मार्क्स. अगेन द सेम इंस्ट्रक्शन फॉलोज हियर. किसी भी हालत में ऐसे मत पढ़ना कि जिसके बाद में कोई आपका हाथ पकड़ ले. जो टॉपिक आपने किए उसमें कोई आपका हाथ नहीं पकड़ सकता. इजी टॉपिक भी करेंगे एंड विल शिफ्ट द इजी टॉपिक इन द सेकेंड रीडिंग इफ इट इज नॉट पॉसिबल टू डू इट इन द फर्स्ट रीडिंग. किसी भी हालत में ध्यान में रखना कि ऐसे पढ़ाई मत करना कि जिसमें आपकी पढ़ाई तो हो गई है बट आपको कुछ आता नहीं है. आना ज्यादा जरूरी है रादर देन कंप्लीटिंग फॉर द सेक. अब मार्क्स अगर प्लॉट करूं तो मार्क्स कितने, ये 20 मार्क्स हो गए अमालगमेशन. अच्छा ये मार्क्स हो गए, अभी घंटे प्लॉट कर देते. इन एएस को यू हैव टू गिव अनदर 20% ऑफ द टाइम. इसको कम भी किया जा सकता है. अगर आप हर रोज थोड़ा थोड़ा टाइम चुराएंगे ना, 45 मिनट्स या 1 आवर, अगर हर रोज टाइम चुराएंगे गिवन अलॉटेड टाइम से, तो डेफिनेटली यू विल बी एबल टू डू इट लिटिल अर्ली और बाकी की जगह पे आपको प्रेशर नहीं आएगा. अमालगमेशन के लिए आई बिलीव यू विल हैव टू गिव अनदर 10 आवर्स. रिकंस्ट्रक्शन आई बिलीव यू हैव टू गिव अराउंड 5 आवर्स. लिक्विडेशन यू हैव टू गिव 6 आवर्स. जनरल लाइफ इंश्योरेंस एंड बैंकिंग यू हैव टू गिव अनदर 12 आवर्स. दोनों मिलाकर ना बेटा, जनरल और बैंकिंग. होल्डिंग सब्सिडरी यू विल हैव टू गिव अनदर 12 आवर्स. वैल्यूएशन ऑफ गुडविल 10 आवर्स. एंड बैंकिंग एनबीएफसी, सॉरी म्यूचुअल फंड एंड एनबीएफसी यू कैन गिव अनदर 4 आवर्स. क्योंकि मैंने कोशिश करूंगा कि म्यूचुअल फंड के सारे क्वेश्चन करा दूं और एनबीएफसी के भी सारे क्वेश्चन करा दूं, तो 4 घंटे भी मैंने ज्यादा दिए दोनों को मिलाकर. अब कितने घंटे की स्टोरी बन जाती है, ले लो कैलकुलेटर पर. अमालगमेशन 10 घंटे, 10 + 5 + 6 + 12 + 12 + 10 + 4 फॉर म्यूचुअल फंड 59. और एएस के लिए अगर आप डिवोट करना चाहे तो 20 आवर्स, 20 आवर्स ना टोटल मिलाकर, तो कितने हो जाएंगे 79 आवर्स. जो मेरा रीडिंग था आपके बारे में वो बता रहा हूं, जिन बच्चों को मैंने दोनों ग्रुप पढ़ाए उनके बारे में बता रहा हूं. ग्रुप 1 में आप थोड़े से लेथार्जिक थे, ग्रुप 2 में आप टोज पर थे. सो ग्रुप 2 के बारे में मैं जरूर ऐसा महसूस करता हूं कि ग्रुप 2 आपको कम टाइम लगेगा. सो ग्रुप 2 को टाइम कम लगेगा. अब जुगलबंदी ये भी मत करना कि ग्रुप 1 और ग्रुप 2 अलग अलग पढ़ेंगे. जो आपका स्ट्रांग पॉइंट है उसमें से एक आध सब्जेक्ट ले लेना, और जो आपका वीक पॉइंट है उसमें से एक आध सब्जेक्ट ले लेना, और एक सब्जेक्ट कॉम्बो 3 का बनाकर उसको खत्म करना. सब्जेक्ट को आधे अधूरे मत छोड़ना, मतलब इसका ये पार्ट छोड़ा, इसका ये पार्ट छोड़ा. नहीं, यू शुड हैव दैट फीलिंग ऑफ सेटिस्फैक्शन, ये हो गया, ये खत्म हुआ. ये फीलिंग आएगी तब जाके कई चीजें आगे इंप्रूव होगी. आई होप वी हैव मेड सेंस टिल दिस पॉइंट. सभी के दिमाग में क्लियर है? चलो अकाउंट्स में क्या क्या पढ़ने वाले बताओ दो जल्दी से एक बार. यस फॉर श्योर. हर रोज कितने घंटे पढ़ोगे? 45 मिनट्स टू 1 आवर. कुछ एएस को आपको रेगुलरली अलग से करना पड़ेगा. ठीक है, नेक्स्ट कौन सा टॉपिक करोगे ग्रुप 1 में? ग्रुप वन ब्रांच डिपार्टमेंट एक साथ, सिंगल एंट्री, डिबेंचर, इन्वेस्टमेंट, पार्टनरशिप. क्या इनका सीक्वेंस है आपके पास? यस. सिंगल एंट्री जर्नल एंट्री पर खेले पूरा. पहले करोगे इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग, फिर करोगे डिबेंचर. एग्रीड? उसके बाद में आप क्या करोगे? सिंगल एंट्री. सिंगल एंट्री के बाद में सोचोगे कैश फ्लो स्टेटमेंट के बाद में. राइट? ब्रांच और डिपार्टमेंट आप इंडिपेंडेंटली भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है. बट फ्लो ध्यान में रखना कि किस सीक्वेंस में पढ़ना है. ग्रुप 2 में ज्यादा विशेष सीक्वेंस की कोई जरूरत नहीं होगी क्योंकि लिक्विडेशन जैसा टॉपिक है. क्या नाम उसका? बैंकिंग है, एनबीएफसी है, म्यूचुअल फंड है, और वो क्या नाम, नहीं,
वो और एक फॉर्मेट बेस्ड बैंकिंग, जनरल इंश्योरेंस, लिक्विडेशन, एमएफ और एनबीएफसी, ये सारे टॉपिक में एंट्रीज की ही कहां पे हमने? कॉन्सेप्ट बेस्ड एंट्रीज थी, प्रोविजन बेस्ड एंट्रीज थी। तो रह गई बात अमालगमेशन, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, ये दोनों साथ में कर सकते हो। होल्डिंग इंडिपेंडेंट ही है, कोई दिक्कत नहीं है। होल्डिंग को करने के पहले एक और बार इन्वेस्टमेंट को रिवाइज करके फिर होल्डिंग करना, डन। सो विद दिस आई नाउ कम डाउन टू दी सम शॉर्ट पॉइंट्स। अप्रोच टू एग्जाम, मुझे नहीं पता मैं मिलूंगा कि नहीं मिलूंगा आपको एग्जाम के पहले। एग्जाम के पहले क्या करना है सुनो, और एग्जाम के बाद क्या करना है ये भी सुनो, और एग्जाम में क्या करना है ये भी, तीनों चीज। बिफोर द एग्जाम आप क्या करने वाले हो, जरा इमेजिन करो वो दिन कि आपके एग्जाम आने वाली, आप क्या करने वाले हो? पूरा तो पढ़कर नहीं होने वाला। रीडिंग वन में आपने पूरा रीडिंग किया था, रीडिंग टू में भी आपने पूरा रीडिंग किया था, रीडिंग वन में आपने हाईलाइट किया था, रीडिंग टू में जो छूट गया था उसको हाईलाइट किया था, रीडिंग वन में सिर्फ इतना बोला था कि ये बकवास है इसको काट दे, ये नहीं करना है। रीडिंग टू में पूरा रिवाइज किया था जो बकवास को छोड़कर। रीडिंग थ्री जब आप कर रहे थे तब रीडिंग थ्री के वक्त इतनी सी बात का ध्यान रहे कि जो हाईलाइटेड पोर्शन है, जो इंपॉर्टेंट पोर्शन है, वो सारी चीजें रिवाइज हो गई थी एकदम अच्छे से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क हो जाए रीडिंग थ्री में कि कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो मुझे एग्जाम के दिन पहले करना है। तो एग्जाम के पहले दिन जो जो कंसेप्ट आपको इंपॉर्टेंट लगते हैं, जो जो चीजें आपको रिविजन चाहिए आप एग्जाम डे बिफोर, वो सारी चीजें आपने मार्क करके रख दी। मेरे रसगुल्ले बच्चे बात ध्यान में रखना, जब तक तेरे हाथ में वो मटेरियल नहीं है कि मुझे एग्जाम के पहले क्या पढ़ना है, तब तक तू अधूरा है, एग्जाम को कॉन्फिडेंटली नहीं जा पाएगा। एक छोटी सी बात, मैं एग्जाम हॉल में घुस रहा हूं, मुझे यहां पर यह मिल जाता है, मेरे पहचान के कोई व्यक्ति आईसीआई के, वो बोलते देख मैंने पेपर खोला है, देख ले ये आने वाला है। मैं पेपर देखता हूँ, तुरंत बुक ओपन करता हूँ और पढ़ता हूँ, हाँ ये सब चीज़ आ रही है, ठीक है खत्म कर दिया। इसके पहले मैंने जिंदगी में कभी नहीं पढ़ा था शॉर्ट नोट, कभी नहीं पढ़ा था फॉर्मूला, कभी नहीं पढ़ा था प्रॉब्लम, बस मैंने देख लिया प्रॉब्लम, अच्छा अच्छा ऐसे बंद कर दिया, ठीक है गया एग्जाम में। और एग्जाम हॉल में बैठूंगा, मेरे बच्चों मैं उस प्रॉब्लम के बारे में कुछ ना कुछ लिख के आ पाऊंगा, क्योंकि बस मैंने बाहर पढ़ा था, बाहर पढ़ा था, जस्ट बाहर पढ़ा था, आएगा याद। इसीलिए तो लोग पेपर मांगते हैं ना एग्जाम के पहले, पेपर में क्या आने वाला पता है तो लिख के आ जाऊंगा मैं, उसके लिए तो 4 घंटे भी सफिशियंट है, बस क्या आने वाला है बता दो, 2 घंटे भी सफिशियंट है, रीड करके तो जाना, वहां तो जाके लिखना है, क्या आने वाला बता दो मैं करके आ जाऊंगा। तो क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, रिवर्स जाओ, रिवर्स एग्जाम दिन आपको लिखना है, आपको पेपर नहीं पता है तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसके एक दिन पहले क्या क्या एग्जाम में आता है ये मैं पढ़कर जाऊंगा पहले। अभी आपके पास सीक्वेंस है दिमाग में, सिंगल एंट्री पढ़ना है, कैश फ्लो स्टेटमेंट पढ़ना है, कंपनी फाइनल अकाउंट पढ़ना है, अब उसके अंदर क्या पढ़ना है ये भी पता होना चाहिए, और ये प्लानिंग हो सकती है रीडिंग वन और टू में। रीडिंग वन और टू में आपने वो सारी चीजें हाईलाइट कर देने, सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट, कौन से क्वेश्चंस करने, वो सब हाईलाइट हो गए, सब इंपॉर्टेंट पार्ट मिल गए आपको। गए थर्ड रीडिंग में वही चीजों को रिवाइज की, और जब आप एग्जाम का एक दिन पहले आप जब पढ़ने वाले हो वो सारी चीजें आपको रिवाइज करनी है। जब भी आप मार्किंग करो प्लीज कॉन्शियस रहकर करना कि इट शुड कवर ईच एंड एवरी कॉन्सेप्ट। आपको याद है बैंकिंग का प्रॉब्लम, जब बैंकिंग का चैप्टर में पढ़ा रहा था तब मैंने आपको कहा था कि मैंने ईच एंड एवरी चीज इसकी कवर करके रखी है कॉन्सेप्ट्स में, सारे कॉन्सेप्ट क्वेश्चन में। क्यों किया ऐसे? लॉजिक एकदम सिंपल था, एग्जाम के जाने के पहले मैंने पहले ही कहा था कि इसके सारे कॉन्सेप्ट रिवाइज करके जाना। मैं चाहता हूं कि आप वो पूरी थ्योरी एक बार देख के चले जाओ एग्जाम के पहले, शायद आगे की प्रॉब्लम ना भी हो तो दिक्कत नहीं है, बट कॉन्सेप्ट सारे आने चाहिए। सेम लॉजिक इधर भी दिया मैंने, जब आप हाईलाइट करोगे ना पांडे जी, सिंगल एंट्री, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, एवरी टाइप ऑफ द प्रॉब्लम शुड बी कवर्ड एंड एवरी कॉन्सेप्ट शुड बी कवर्ड, इस तरीके से आपका हाईलाइट होना चाहिए। हाईलाइट नहीं हुआ तो समझ लो हमारी पढ़ाई बेकार जाने वाली है। मैं लास्ट का एक दिन तो इतना इंपॉर्टेंट मैं आपको बता नहीं सकता, और उस दिन अनफॉर्चुनेटली आपके साथ ना मैं होऊंगा ना और कोई रहेगा, और पेरेंट्स से तुम समझने वाले हो नहीं, तुम अकेले रहने वाले हो, और उस अकेले दिन के लिए प्रिपरेशन के लिए मैं अभी बता रहा हूं कि लास्ट का एक दिन सबसे इंपॉर्टेंट है। मतलब 50% चांसेस पासिंग के आपके लास्ट के एक दिन से। मैं आपको अभी क्लास में एक एग्जांपल देता हूं, ये गुड़िया खड़ी हो जाए, क्लास में अभी एग्जांपल दे रहा हूं लास्ट के एक दिन में क्या होता है। शी ऑलरेडी हैव अटेम्प्टेड हर ग्रुप 1, एक्सट्रीमली ब्राइट गर्ल, आई डोंट वॉन्ट टू रिवील हर स्कोर, बट शी हैज फ्लंक्ड विद वेरी फ्यू मार्क्स। शी वेंट फॉर लॉ पेपर वॉज डिफिकल्ट, शी केम बैक स्टार्टेड क्राइंग, लॉ वॉज डिफिकल्ट।
And then she could not sleep in the night. This is what she said to me today. She could not sleep. And the next morning when she came up, she could not revise everything which was there. And when she went to the costing paper, she felt, oh, I have read this. But then she is not able to recall it. She could not complete the paper. She completed the paper of 75 to 76 marks. She could not complete the remaining paper. She passed in every subject and she has flunked just because of aggregate. I have trained her in group one. I can tell you for sure, she is a very sincere child. She must have studied for the whole 3 months. It all got screwed up because of one single mistake. Ki last din kya karna hai usko pata nahi tha. Usko ye pata nahi tha ki jab paper tough jata hai to uske bare mein sochna nahi hota hai. Aake wapis lagna padna hai, wapis bhidna padta hai ki mujhe sari cheeze dekh kar jani hai. Aisa thodi na uske costing nahi pada tha. Wo khud bol rahi hai ki main jab baithi thi to mujhe costing ka sab pata tha. Isn't it? Yahi hua tha. Maine ek bhi cheez mera extra jod kar bola. Ek bhi cheez meri extra nahi bol raha hu. Sab usi ki bhasha bol raha hu. Baitho beta. इस क्लास में ऐसे और भी बच्चे बैठे हैं जिनसे आप बात कर सकते हो. लास्ट का दिन का प्रिपरेशन सबसे इंपॉर्टेंट है. मैं उस दिन नहीं रहूंगा आपके साथ, नहीं बोल पाऊंगा, ना बात कर पाऊंगा सभी के साथ. और तुमको एक वचन देना होगा, हर एक पेपर के बाद तुम वापस योद्धा की तरह दूसरे पेपर के लिए लगोगे. जैसे मूवी 300 में होता है, अपने बेटे को खो देने के बावजूद भी आदमी लड़ने को निकलता है और शेर की तरह लड़ता है. आपको ये प्रॉमिस तो मुझे करना ही पड़ेगा कि आप एक योद्धा की तरह लड़ोगे और फ्लॉप शो करके आओगे, बट आप करके आओगे. ऐसे भी फेलियर है, वैसे भी फेलियर है, क्या फर्क पड़ता है, बट करके आओगे. और लास्ट के दिन की रीडिंग आप पहले प्लान करके रखोगे. ध्यान में रखना, पूरे 3 महीने की रीडिंग एक तरफ और लास्ट का दिन एक तरफ. और अगर कमी ने बच्चे पेपर देने की सोची कि नहीं दे रहा हूं तो एक बार मुझे फोन कर लेना. मेरी बात समझ लेना, मुझे फोन कर लेना. ऐसा कोई भी कांड मत करना कि मैं पेपर नहीं देके आऊंगा. मुझे सब पता है तुम्हारे रोतले गिरी कि मैं नहीं दे रहा पेपर, फलाना ढींगड़ा. पेपर सब लोग देंगे और लास्ट के एक दिन की पढ़ाई के लिए आप अभी से प्लान कर रहे हो. क्या प्लान करना है वो तुमने सोचना है. मैंने आगे का एक दिन बता दिया. अब तुम पेपर में जाओगे तब क्या होगा? द एग्जाम, पहली चीज एग्जाम के दिन रिलैक्स. ओवर एक्सर्शन नहीं चाहिए. हीरो नहीं बनने का, हीरो बनने का है पहले बनने का. एग्जाम का दिन शादी का दिन है, रिलैक्स रहो. जो कुछ भी हीरोगिरी करने की है, कुछ भी करने का है, पहले कर बैठने का. एग्जाम के दिन नथिंग, रिलैक्स. बट हाँ, पूरा कवर अप कर लेना, सारा कवर अप कर लेना सिलेबस, और उसकी प्लानिंग नींव आपने पहले ही रख दी है. जस्ट एन आवर बिफोर द एग्जाम डू व्हाट मेक्स यू मोर कॉन्फिडेंट व्हेन गोइंग टू एग्जाम रूम. आई टेल यू व्हाट आई यूज्ड टू डू इट. आई यूज्ड टू कीप ऑन रिपीटिंग दैट द पेपर इज इजी और मुझे सब कुछ याद आ रहा है. आई एम गोइंग टू डू इट, आई एम गोइंग टू रॉकेट, आई एम गोइंग टू डू इट, आई एम गोइंग टू रॉकेट. You know, this kind of things even the stage performers do. जब मैं पहली बार किसी को पढ़ाने जाया करता था तब मुझे याद है कि मैं जाकर चिल्लाता था कहीं पर जोर जोर से और उसके बाद मैं आता था क्योंकि उसी एनर्जी से फिर मैं बात कर पाता था. पपा पपा वो होती थी, बात नहीं कर पाता था, डर लगता था, पैर शिवरिंग होती थी. डर तो लगता है इतने बड़े मॉब के सामने. तो मैंने ये चीजें की. तो इस तरीके से कोई चीज करो जो आपको मोटिवेट करेगा. ऐसा कोई भी हाथ में नहीं लेना चीज जो आपको डिमोटिवेट करेगा. एक कॉन्सेप्ट नहीं आ रहा उसको हाथ में ले लिया, ऐसा काम नहीं करना कभी. लास्ट के दिन कॉन्फिडेंस को डाउन नहीं करने का. ऐसी कोई भी चीज करो जिससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा. आई यूज टू रिपीट दिस सेंटेंस अगेन एंड अगेन, अगेन एंड अगेन, अगेन एंड अगेन. इवन इफ इट इज एन आर्टिफिशियल, आई यूज टू मेक माई सेल्फ बिलीव कि ये पॉसिबल है, ये संभव है और मैं कर दिखाऊंगा. नेक्स्ट, आई वुड सजेस्ट दैट 30 मिनट्स एज कूलिंग ऑफ पीरियड बिफोर द एग्जाम स्टार्ट्स. 30 मिनट्स रिलैक्स होकर बैठो, ज्यादा कुछ मत करो. 30 डेज, 30 मिनट्स बिफोर गोइंग एट. You have got the paper in hand, so you don't know the answer to the first compulsory question, or our esteem institute has again made a good bouncer for you. Pehla nahi pata hai, tab kya karna hai? So in the exam, when you're sitting, what are you going to do? Ye raha uska agenda. In between the exam, total time which would be given to you would be 190 minutes. 10 minutes is given for you to read the paper. Those who are going to write the paper for the first time, you should know that 3 ghante ka paper 180 minutes, but 10 minutes they will give you to read the paper. 10 minute tak paper padh lo. Paper padhne ke baad mein kuch bachcho ke tote ud jayenge, kuch ke nahi udenge. Kuch log excited ho jayenge kab paper hath mein aaye. In dono hi cases mein excitement ko side mein rakho aur anxiety ko bhi side mein rakho. Jo kuch bhi hai, paper aaya hai, ab tum kuch nahi kar sakte. Udhar baithe baithe koi decision nahi lene ka. नेक्स्ट एग्जाम मेरिट नहीं, अभी का डिसीजन है
पेपर लिखने का है, पेपर लिखने का है, समझ में आई बात? धन में नाउ 10 मिनट्स में आपको क्या करना है, 10 मिनट्स में सुनो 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 अब ये बात है, 10 मिनट्स में अपने पेपर पढ़ लेना, समझ लेना, इजी पार्ट डिसाइड कर लेना है, और पेपर कैसे लिखोगे ये पता कर लेना है। बात समझ में आ गई? कौन सा क्वेश्चन फर्स्ट लिखना है, कौन सा क्वेश्चन बाद में लिखना है, हर एक क्वेश्चन के इंट्राइसेस में नहीं जाना है, डेप्थ में नहीं जाना है, क्यों आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आ रहा है कि नहीं, नहीं नहीं, एक डिसाइड कर लेना है कि भाई हाँ ये देखा हुआ है क्वेश्चन है, ये इजी है, ये पहले करूंगा फिर ये करूंगा फिर ये करूंगा, एक सीक्वेंस बन जाना है, क्वेश्चन को एक बार ब्रीफ ओवर भी निकाल देना है। चलो ये हो गया, अब आपके हाथ में पेपर आया, आंसर शीट है, यू स्टार्ट राइटिंग द पेपर। व्हेन यू आर राइटिंग द पेपर रिमेंबर यू आर नॉट एन ऑथर, कुछ बच्चे है ना आंसर को प्लान ही नहीं करते, पेन लिया लिखना चालू किया और फिर वो लिखते लिखते वो क्या लिख गया, वो जब आंसर शीट आती है वापस तभी पता चलता है कि अरे शिट यार मैं कुछ भी लिख के आया। मतलब ऐसे भी मैंने पेपर दिखे उसने एक सेंटेंस में 4 बार एंड लिख दिया है। तो पेपर को पहले प्लान करो, थॉट्स को कंस्ट्रक्ट करो, और पढ़ते वक्त भी ऐसे ही करना, थॉट्स को माइंड में कंस्ट्रक्ट करना जरूरी है कि मैं पेपर कैसे प्रेजेंट करूंगा, कौन सा पॉइंट पहले आएगा, कौन सा बाद में आएगा, कौन सा थर्ड आएगा। ये एकदम ब्रीफ ब्रीफली होती है चीज, बट पेपर को एक बार स्ट्रक्चर कर दो। आप पेपर को ज्यादा स्ट्रक्चर तब कर पाओगे जब आपकी प्रैक्टिस बहुत हो चुकी होगी। इज दैट ओके? एक बात हमेशा ध्यान में रखना, 1.7 मिनट्स इज वॉट यू हैव इन योर हैंड टू राइट द पेपर, 10 मिनट्स आई हैव गिवन so that you can again go through it, revise it for the presentation and all. तुम मुझे बताओ जब पेपर लिखोगे तुम्हें आता होगा, but examiner जिस तरीके से आपको जज करेगा उसके लिए एक ही तरीका है, वो है आपका पेपर। तो अगर आपका प्रेजेंटेशन गंदा रहा बेटा, he is not going to give you marks. एक काम करते, मैं हमेशा बोलते रहा हूं, वापिस बोल रहा हूं, आप खाना पहले है ना आंखों से खाते हो, और फिर आप टेस्ट करके खाते हो। इट शुड लुक पैलेटेबल, इट शुड लुक यमी। इसीलिए तो इतना डेकोरेट करके दिया जाता है, इसीलिए तो इतनी सीजनिंग डाली जाती है। देखो जब भी आप रेस्टोरेंट में जाओगे कितने भारी भारी फोटोज लगाई जाती है, कई बार तो हम फोटोज देखकर बोलते हैं यार ये खाने का, या किसी और के पास कोई डिश आ रही है आ भारी है वो पाइजे, फिर खाने के बाद में भले ही जान निकल जाए। तो आपका पेपर चेक करते वक्त भी वो पहली चीज आपका इंप्रेशन बना चुका है ऑन द बेसिस ऑफ योर प्रेजेंटेशन। तो अगर आप लाइंस ड्रॉ नहीं करके आते हो, अगर आप बराबर से फॉर्मेट नहीं करते हो, अगर आप लेफ्ट की मार्जिन बराबर से नहीं छोड़ते हो, तो इट क्रिएट्स अ वेरी रॉन्ग इंप्रेशन, और ये सारा प्रेजेंटेशन आप सीख नहीं पाओगे एट द एंड डायरेक्टली इन द एग्जाम हॉल। कुछ बच्चे सरप्राइजिंगली पूरे 3 मन का पीएल पढ़ लेते हैं बट आंसर्स एक भी ढंग से नहीं लिखते पीएल में। जस्ट इमेजिन 3 महीने का ब्रेक, या फिर ऐसा याद करिए कि 3 महीने तक कुछ लिखा ही नहीं, या ऐसा याद कीजिए कि आप जब समर वेकेशन पे जाते थे 2 महीने कुछ लिखा ही नहीं, पढ़ा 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 और डायरेक्टली एग्जाम हॉल में राइटिंग चालू, हैंडराइटिंग अच्छी नहीं आएगी, उधर प्रेजेंटेशन अच्छा नहीं आएगा। और ऐसे लोग होते हैं जो पास हो जाते हैं बट एग्रीगेट नहीं बनता है। मुझे ऐसा लगता है, मेरा पर्सनल फीलिंग है कि वो बच्चे पीछे रहते हैं, उनको सब कुछ आते रहता है, मेरा कजिन है सब कुछ आते रहता है, उसको लिखने की प्रैक्टिस नहीं है। डजन गो एंड राइट मतलब इन द पीएल डायरेक्टली एग्जाम में। फिर मैं पूछता हूँ कैसा रहा, शुरुआत में अच्छा लगा फिर बाद में है ना थोड़ा सा हैंडराइटिंग खराब हो गया, पेपर पूरा कंप्लीट करके, अरे वो मार्क्स काटता है भाई, तुम्हारा प्रेजेंटेशन पूरी वाट लगा के आया तू। और हर बार ही फ्लंक्स ओनली बिकॉज ऑफ एग्रीगेट, ही डजन फ्लंक बिकॉज ही हैज नॉट पास्ड। अच्छा, कभी भी एग्जाम में एक क्वेश्चन को ज्यादा टाइम डिवोट ना करें, डू नॉट सॉल्व एनी क्वेश्चन एट द कॉस्ट ऑफ अदर, क्योंकि एक ही पेपर में पूरे एग्जाम की वाट लगा के आ जाओगे। ध्यान रखना ये मिस्टेक छोड़कर कोई भी मिस्टेक करना, सर पहले क्वेश्चन कोई सॉल्व करते करते है ना 1 घंटा चला गया और फिर पता ही नहीं चला 1 घंटा कब हो गया। और ध्यान में एग्जाम पेपर लिखने, मॉक पेपर लिखने की यही प्रैक्टिस आपको एग्जाम में काम आएगी। राइट, डिवोट प्रॉपर टाइम फॉर ईच क्वेश्चन एंड नाउ आवर्स आफ्टर द एग्जाम, एग्जाम हो गई सबसे इंपॉर्टेंट वापिस, जस्ट हैंडेड द पेपर टू इन्विलिगेटर, द एग्जाम इज ओवर, अगेन द होल साइकिल स्टार्ट्स फॉर एग्जाम। डोंट चेक द पेपर फॉर योरसेल्फ, कुछ भी दंगा करने का, पेपर नहीं देखने का, पेपर गया बात खत्म,
रात गई, बात गई, सब गया, खत्म। तो फेल भी हो जाए बट भी फिर भी अगला पेपर लिख के आएगा। तो नेक्स्ट, डोंट डिस्कस द पेपर विद योर फेलो स्टूडेंट और स्टार्ट सर्चिंग फॉर द आंसर इन द बुक्स। कुछ भी नहीं करना इनमें से, पेपर लिख दिया, किसी को नहीं पूछना कि तेरा आंसर सही है कि नहीं है। मैं शपथ खा के बता रहा हूं, जो मैं अभी किस्सा बता रहा हूं सब सच है, इसमें से एक भी पैसा मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, शपथ खा के बोल रहा हूं, एक भी झूठ नहीं है। मेरा टैक्स का पेपर हुआ था इंटरमीडिएट का, हम सब लोग बाहर आए थे, तो दोस्त लोग डिस्कस करते हो इस प्रोविजन का क्या क्या, उस प्रोविजन का क्या क्या, फलाना ढींगड़ा वगैरह वगैरह, ठीक है। अनफॉर्चुनेटली ना मेरा रूल रहा है कि मैं कभी डिस्कस नहीं करता, बट मैं उस दिन वहां से निकल गया, सच्ची घटनाओं पर आधारित है, निकल गया। फिर उसके बाद में हम सब दोस्त लोग मिले, मैं था, दिनेश था, और एक बंदा, उसका नाम, उसका एक और कलीग था, वी वर ऑल थ्री फोर पीपल सिटिंग देयर, एंड देन वी स्टार्टेड डिस्कसिंग द प्रोविजंस। पेपर हो चुके थे सारे, और उस बंदे ने बोला, अबे ये क्या लिख के आया है, ये तो गलत है, इसका प्रोविजन ऐसा है, इसका प्रोविजन ऐसा है, इसका प्रोविजन ऐसा। बिलीव मी, दे मेड मी बिलीव दैट आई वॉज रॉन्ग, दे मेड मी बिलीव दैट आई वॉज रॉन्ग। मैं वो बिलीव कर चुका था कि मैं रॉन्ग हूं, एंड आई प्रिपेयर्ड कि ठीक है टैक्स जाएगा, अभी वापस करना पड़ेगा, फॉरगेट। रिजल्ट केम अप, आई पास्ड एंड ऑल थ्री फ्लंक्ड, आई गॉट 59 इन टैक्स पेपर। और तब बोले वो आनंद भारत, भारी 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 भारी, तूने बराबर किया बोलकर हमारी गलती हो गई। तुमको पॉइंट बताऊं क्या, मैं लकी था कि मैं एग्जाम के बाद में डिस्कस किया, बट अगर मान लो एग्जाम के इमीडिएटली हॉल के बाहर अगर मैं डिस्कस कर लेता तो जय माता दी हो गई। गेटिंग माई पॉइंट, ऐसा और किसी सब्जेक्ट के साथ हो तो जय माता दी हो जाती थी। प्लीज ध्यान में रखना, एग्जाम हॉल के बाहर आकर कुछ डिस्कस नहीं करना है, डायरेक्टली गो टू द होम, जस्ट रिलैक्स एंड स्टार्ट। अब क्या करना है सुनो, घर पर पहुंच गए, डोंट स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर द एग्जाम इमीडिएटली, टेक सम रेस्ट, हैव सम लाइट ब्रेकफास्ट एंड ऑल, एंड देन यू कैन स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर द नेक्स्ट एग्जाम। एंड किसी भी हालत में जो कुछ हुआ उसके ऊपर रोगे धोगे नहीं, जो भी हो गया डोंट क्राई ओवर द स्पिल्ड मिल्क, हो गया हो गया, वापिस अगले पेपर के लिए तैयारी करोगे, एंड देन यू विल डू इट वेल। इस तरीके से मुझे लगता है कि अगर आप करोगे तो हो जाएगा। बाकी के टीचर्स को ये जरूर पूछ लेना आप कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ताकि आपको ये पता चल गया कि टाइम मेरे पास बहुत लिमिटेड होने वाला है, उस टाइम में मैं किस तरीके से मैनेज करूंगा, चीजें पता चल जाएगी। अगर आपका और इसके अलावा कोई क्वेश्चन है तो जस्ट लेट मी नो। अरे हाँ, गेटिंग रैंक, शिट, हाउ डिड आई फॉरगेट दैट। दोज़ हू वांट टू गेट रैंक, रूल इज वेरी सिंपल, यू डोंट हैव टू डू एनीथिंग ग्रेट, यू हैव टू जस्ट डू लिटिल एक्स्ट्रा, ओनली लिटिल एक्स्ट्रा, दैट्स इट। गेटिंग रैंक, आई से यू हैव टू डू लिटिल एक्स्ट्रा। ये बंदा पास हो गया, दोनों ग्रुप क्लियर, ये बंदी पास हो गई, दोनों ग्रुप क्लियर, एंड शी इज इन रैंक, कोई हाथी घोड़े का फर्क नहीं रहेगा। इसके परसेंटेज रहेंगे मान लो 55-56, इसके परसेंटेज रहेंगे मान लो 61-62, यू आर इन रैंक। सो रैंक इज नॉट डिफिकल्ट, बट रैंक वाला बंदा क्या करता है, वो कोई भी चीज ऐसे कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, उसके जीवन में कॉम्प्रोमाइज नाम की चीज नहीं होती है। बोलता है कि प्रेजेंटेशन थोड़ा सा भी कम हुआ तो क्यों कम हुआ, मैं करूंगा इसको अच्छे से। अगर बोलता है कि अगर ये चीज नहीं आई तो क्यों नहीं आई, मैं आई ट्राई एंड इंप्रूव इट अगेन। वो बोलता है कि अगर आज 10 घंटे पढ़ाई करनी थी तो क्यों नहीं, मैं 10 घंटा क्यों नहीं, 11 घंटा और कर सकता हूं, आई मीन आई कैन डू फॉर 11 आवर्स। दिस पीपल आर लिटिल रेस्टलेस, एंड दिस रेस्टलेसनेस यू हैव टू क्रिएट बाय लुकिंग एट योर गोल। पुट दिस पर्टिकुलर फ्रेम इन फ्रंट ऑफ यू, व्हाट यू वांट टू अचीव इन योर लाइफ, एंड यू कैन अचीव इट। हर रोज उसको देखो, हर रोज अपने आप को बोलो कि मैं ये करूंगा। एक चीज कुछ ना कुछ तो चाहिए आपके लिए जो मोटिवेशन है, बट इट इज ओनली दैट एक्स्ट्रा, और वो एक्स्ट्रा बहुत कम है। इट इज एग्जैक्टली सेम जब तुम दाबेली खाते हो तो मान लेते 15 रुपए की, बट चीज की दाबेली खा दी है तो डायरेक्टली रेट हो जाती है 30 या 25। गया के अंदर चीज लिटिल एक्स्ट्रा, बाकी सब सेम है, पाव भाजी बनाने वाला सब कुछ सेम है, एफर्ट भी इतना सा गया, इतना सा, बट जो रिवॉर्ड मिला वो बहुत ज्यादा मिला। तो जो डिफरेंस दाबेली में और चीज दाबेली में ना, उतना ही डिफरेंस आपके रैंक में और इसमें है। यू हैव टू ओनली डू लिटिल एक्स्ट्रा। ये ऐसा मेरा मानना है कि इट इज ओनली लिटिल एक्स्ट्रा, इट इज नॉट समथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी। So you will always see that these merit rankers are always from you common people. अरे मेरे साथ बैठता था, खाता पीता था, नॉर्मल था, कभी लगा नहीं मेरिट में आएगा, आ गया, ऐसा होएगा तुमको।
So what does that extra means? The extra means passion, passion to achieve, passion for recognition, passion for accomplishment. Just do this extra every day, every hour, every minute. I use the word every minute. Har pal aapko iski khabar honi chahiye. Extra effort, extra focus, a dash of this extra in everything. Believe us, if you are ready to do that extra, getting a rank is definitely achievable. Just do it, write, I want to get rank. Ab jinko rank nahi chahiye, they have to write something else. Okay, I am going to pass this, going to pass, I am passing in this exam, whatever. On a blank sheet and hang it on the wall in front of your study table. But gharwale agar tang khichne wale honge aur dost tang khichne wale honge, to main bolunga nahi karne ka. Chupke se dream ko chupa ke rakho aur har roz is dream ko dekho. Bina isko pooje aage mat jao. Har roz apne dream ko religiously yaad karna ki mujhe ye karna hai. Aur keep on moving ahead. Aage. Don't forget to read the names of the students who secured ranks in the last few attempts. And remember the old saying, when the going gets tough, the tough gets going. तो जब चीजें मुश्किल होगी तो गिरना नहीं है, तब और पावर जनरेट करना अंदर कि भाई मैं इसको फाड़ेगा, मैं करेगा किसी भी तरीके से. अब इस क्लास में रैंक मटेरियल बहुत बैठा है, मैं पिन पॉइंट करके किसी को नहीं बोलूंगा क्योंकि मैं उसको कॉशियस नहीं करना चाहता, बट इस क्लास में रैंक मटेरियल बहुत सारे बैठे हैं. अपने आप पर भरोसा रखो और वो चीज हासिल करने की कोशिश करो. कम सोचना पाप है, अपने आप को कम रिवॉर्ड करना पाप है, कम पढ़ाई करना पाप है. करना है मतलब करना. आपको जिंदगी मिली एक बार, अगर ये अटेम्प्ट में पास हो गए गुड, अगर ये अटेम्प्ट में मेरिट रैंक मिल गया तो और बढ़िया है. आपको रिकग्निशन अपने आप से मिलेगा. आपको जिस फर्म में ज्वाइन करना है, इसका कितने बड़े मायने पास होने के, जिस फर्म में ज्वाइन करना है उस फर्म में आपको आर्टिकलशिप मिलेगी. डॉक्टर हर कोई बनता है बट ही विल बिकम द स्पेशलिस्ट. कि जिस फर्म में जाना है, जिस फील्ड में करना है, आपको एक थोड़ा सा लिटिल एडवांटेज मिलेगा कि हाँ इस बंदे में दम है. और सबसे बाकी की चीजें साइड में रहने दो सर, मेरिट एरिट गैप हार्ड में. जस्ट फील फॉर योरसेल्फ, क्या आपकी पर्सनैलिटी और नहीं निखरेगी, क्या आपके अंदर और थोड़ा कंटेंट नहीं आएगा ज्यादा, क्या आप थोड़े से और स्टेबल नहीं रहोगे. इसमें किसका इंप्रूवमेंट है, किसका फायदा है सबसे ज्यादा, इट्स यू. यू विल चेंज फॉर योरसेल्फ. इट कुड बी अ टर्निंग पॉइंट. थिंक फॉर योरसेल्फ. यार ये लफड़ा बहुत करता है यार बच्चा, इसलिए बता रहा हूं. गोल सेट करते ना तो बच्चे पता नहीं है शक्तिमान बन जाते हैं. इसको भी बचा लूंगा, उसको भी बचा लूंगा, ये भी कर लूंगा और वो भी कर लूंगा, ऐसा नहीं होता है. यू कैन नॉट बिकम रजनीकांत. सेट रियलिस्टिक गोल्स. गोल्स रियलिस्टिक होंगे तो चीजें अचीव अच्छे से हो जाएगी. आपकी रीडिंग स्पीड को एक दो दिन में जज कर लेना. रीडिंग स्पीड के बेसिस पर नंबर ऑफ पेजेस कितने कवर करने पता कर लेना, या धीरे धीरे ग्रेजुअली रीडिंग स्पीड बढ़ाना. जनरली मेरे हिसाब से यू कैन रीड अराउंड 8 to 9 पेजेस इन एन आवर. कुछ बच्चों की स्पीड कम होगी तो 6 to 7 पेजेस, बट इससे कम स्पीड मत रखना. सो हैव अराउंड 6 to 7 पेजेस, एंड इफ यू आर रियली ब्राइट यू कैन रीड इट फास्ट, सो अराउंड 10 पेजेस. बट फॉर वेरी टेक्निकल एंड कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट लाइक इनकम टैक्स, फॉर आईटी, इट कैन ऑल्सो कम डाउन टू 3 पेजेस. बट हैव अ गुड रीडिंग स्पीड विथ कॉम्प्रिहेंशन. किसी भी जहां पे बहुत ज्यादा नॉइज हो रहा है ऐसी जगह पे ना बैठे. स्पेशली मैं उन बच्चों के लिए बोल रहा हूँ कि जो यहाँ पे कॉरिडोर में बैठकर पढ़ते हैं, पढ़ना नहीं है. इसमें आपको लगता है कि मेरी पढ़ाई हो रही है बट एफिशिएंसी ऑलमोस्ट जीरो है. रूटीन फॉलो करना. सो डोंट सिट इन द नॉइजी एटमॉस्फेयर, सिट इन द एटमॉस्फेयर वेयर इट इज कंफर्टेबल. टू गिव यू अ स्मॉल एग्जांपल, राइट नाउ यू आर सिटिंग, करंट हैज गॉन अप, आ रहा था जा रहा था, एसी काम नहीं कर रहा है. आप बहुत मोटिवेशन से आए थे कि मुझे बैठना है, करना है, अच्छे से समझना है, मेरे लिए है, उसी के लिए आए थे. बट अभी एफिशिएंसी कम हुई कि नहीं हुई? एफिशिएंसी ड्रॉप्स. सो एटमॉस्फेयर सही से सिलेक्ट करके बैठो. समझ आ रही बात? धन में अलूफ रहो, मस्ती में मत करो कि बच्चा खेल रहा है साथ में. नहीं, वी हैव टू स्टे अलोन एंड स्टडी वेल. और इफ यू आर इन ग्रुप, अलोंग विद द ग्रुप, डोंट टॉक विद द ग्रुप. जब आप बेटा, अब इसमें कभी भी अपनी प्रायोरिटीज को पीछे मत जाने देना. आपने डिसाइड किया आज पढ़ाई करना है, और अगर कोई आ गया चाचा चाची बुआ, कहीं नहीं जाना है. मैं मेरी बात बता रहा हूं. माय डैड कंस्ट्रक्टेड इज बंगलो, यूज टू लिव इन अ फ्लैट. माय डैड कंस्ट्रक्टेड इज बंगलो, इट वाज हिज ड्रीम थिंग. और वास्तु शांति थी घर की,
पूरा घर गया था, मैं नहीं गया. यस आई हैवंट गॉन देयर, यू विल नॉट सी मी इन द फोटोग्राफ्स. मतलब मेरा घर बन रहा है, घर बन गया, रेडी हो गया, सब कुछ है, बट आई डिडंट गो बिकॉज आई वॉज वेरी क्लियर व्हाट आई वॉन्ट टू अचीव इन माई लाइफ. प्रायोरिटी एक बार भी चेंज नहीं होगी इन 3 दिनों 3 महीनों में. बाकी की चीजें कुछ भी चेंज होगी, प्रायोरिटी नहीं चेंज होगी. किसी भी हालत में प्रायोरिटी चेंज नहीं होगी अनलेस एंड अंटिल मरने मारने का सवाल है. मतलब घर में कुछ आपत्ति हो गई, कुछ प्रॉब्लम हो गई, वो बात अलग है यार. बट अदरवाइज मेरे हिसाब से प्रायोरिटी चेंज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अभी आपको कोई प्रॉब्लम से नहीं इतनी बड़ी लगती है, बट वो आगे जाकर देखते हैं तो शायद वो प्रॉब्लम एकदम छोटी सी रहती है. एग्रीड? लेट्स गो ऑन. ध्यान भटकेगा इधर उधर, प्यार से अपने आप को समझा के बोलने का बी एयर नाउ, दैट्स इट. ध्यान जाएगा इधर उधर, वापस बोलने का बी एयर नाउ, कोई दिक्कत नहीं. वो 100 बार जाने दो उसको, 100 बार बुलाने का, आ जा इधर बैठ, इधर पढ़ाई करने का. बट ये सब कुछ करते वक्त ये गलती मत कर देना कि आप सीट से उठकर कहीं बाहर चले जाओ. आपको अपनी बॉडी को ट्रेन करना होगा कि भाई मुझे यहां पर बैठना है, क्योंकि रेजिस्टेंस देती है. अगर आपको सेशन 5 याद आता होगा तो बॉडी रेजिस्ट करने लगती है. तो जब बॉडी रेजिस्ट करती है तब उस बॉडी को पहले ट्रेन करना बैठने के लिए. तो उठने मत देना उसको बार बार, अननेसेसरी ब्रेक्स नहीं लेना, अननेसेसरी रूटीन नहीं तोड़ना. कभी भी ऐसा काम मत करना कि हर रोज डिसाइड किया कि मैं 8 बजे आऊंगा एंड यू ऑलवेज कम आफ्टर 8:30 9. नहीं, यू शुड ऑलवेज कम इन द रूटीन. व्हाट टाइम इज डिसाइडेड एवरी डे. यू हैव टू टेक द ब्रेक फॉर फूड एवरीथिंग ऑन अ पर्टिकुलर टाइम ओनली. सो फॉलो अवर रूटीन रिलीजियसली. स्ट्रेस कैसे हैंडल करें? स्ट्रेस तो आएगा. आस्क योरसेल्फ, कुछ हो सकता है क्या? कुछ नहीं हो सकता है तो हैव टू डू इट. यू हैव टू हैंडल द स्ट्रेस एग्जैक्टली द सेम वे जैसे कुछ बच्चों ने इस क्लास में किया. उनको ऑब्जर्व करना, जिन्होंने एक भी लेक्चर मिस नहीं किया. थक जाते थे, टूट जाते थे लेक्चर में, फिर पूछते थे कोई ऑप्शन है क्या? नहीं है, चलो लेक्चर में जाके बैठते हैं, जितना समझ में आएगा उतना करेंगे. रिगार्डिंग माई पॉइंट, सो स्ट्रेस आएगा इन दैट सिनेरियो. आस्क योरसेल्फ व्हाट इज द ऑप्शन. अगर ऑप्शन नहीं है यू हैव टू गो बैक एंड स्टडी दिस. आस्क योरसेल्फ कि मेरा लूज क्या हो जाएगा, व्हाट विल आई लूज. और अगर चाहिए तो ब्रेक ले लीजिए, ब्रेक मेरी रिवैम्प हो जाइए एंड कम बैक अगेन एंड स्टडी वेल. राइट, एंड विद दिस माय डियर फ्रेंड आई से, व्हाट डू आई से, द लास्ट सेंटेंस, यू आर मेकर ऑफ योर डेस्टिनी, इट्स नॉट मी. तुम्हारा प्लस आएगा रिजल्ट, माइनस आएगा, मैं कभी क्लेम नहीं करेगा उस पर, वो तुम्हारा रिजल्ट होगा. यू आर मेकर ऑफ योर डेस्टिनी, नॉट योर पेरेंट्स, not your teachers, no one else. It is up to you now. It is given to you, over to you. You have to do well. Best of luck, my dear beloved student. God bless you all and study well. Thank you so much. I am definitely going to miss you. And I mean it.